Pritam Mahure, sir. He is chartered accountant by profession. He is extensively active in Indian GST as well as Gulf VAT. So he have authored various publication in GST, including e-publications. So he is renowned author as well as trainer in these particular issues of GST as well as Gulf VAT. So today we'll be welcoming Pritam Mahure, sir, to start or to kick start this particular session without any delay, because we all are first of all thankful to all of the members who have joined in this critical situation where everybody is demanding extension and running short of time. So sir, first of all, thanks to you to join us today in this critical moment, and all of the members too, sir. Let's start, sir. Very welcome, sir. Yes, thanks. Thanks for the kind words of introduction, and thanks for Team JEPA. So I will take permission of Aniruddha and Team JEPA to initiate the session. Yeah. So very. Yeah. So thank you. Thanks. Thank you so much. I think. Thanks. So I think it's only because of GST that typically all the professionals and I would say even few of the tax authorities as well as some of the tax payers are joining today. That too on a Sunday evening, and that too when the entire world is in the mood of celebrating New Year. So thanks to GST, that GST law wants us to be all the time in the learning mode. So they don't want to let you even enjoy your weekends as well as the 31st. And this typical trend that in GST, we have seen this particular trend wherein the changes, because we have been requested to continue the session in Hindi, bahut jyada hum Hindi mein jitna samajh sakte hai karenge. So jab hum changes ki baat karte hai, as it is said that in GST, changes are the constant thing to happen. That is, continuously we are seeing a stream of changes which have been taking place in GST. जब पहले GST आया था 1 जुलाई 2017 को, that time we were told that there would be a simple single GST return filing system which was called a GST 1, 2, 3, and we were told that it would be much simpler, easier as compared to the earlier VAT, excise as well as the service tax return filing system. And based on that assumption, based on that understanding, all of us said, okay, let us go ahead with GST because it is going to simplify our life. Unfortunately, we never saw the GST 1, 2, 3 being implemented. We were told that because of certain reasons, including the fact that we were told that GST payers are not ready, and that's the reason we are going to go ahead with GST 1 and 3B. Subsequently, there were numerous circulars which were issued for refunds with respect to certain clarifications being given on Tran 1. Even certain clarifications were provided wherein we were told that when the flights are moving from one state to another, it is not interstate supply of goods. Because those were the initial days wherein there were so many questions, there were so many burning issues. And that's how when this entire year was coming to end, in the near to 31st December 2017, again, similar time, agar aap dekhenge 27 December ka hi wo din yaad karo aap, correct? Yaad hai wo din, 27 December. Wahan par due date tha Tran 1 ka. Again, all the professionals were occupied, busy in filing Tran 1. Aur usme bhi kafi sare glitches, errors aa rahe the. तो इस तरह से हमारा लगभग 17-18 का साल कहीं पर खत्म हुआ. हमको लगा ठीक है, एक साल पहला साल था जीएसटी का, चैलेंजेस आगे नहीं रहेंगे, सो वी ऑलवेज हैव दैट ओपन माइंडसेट. तो 18-19 का साल चालू हुआ. 18-19 में फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम GST R2A ऑनलाइन पॉपुलेट होना या दिखना चालू हुआ. उसमें बहुत शुरुआती दिनों में आपने देखा रहेगा, एक टैक्स पेयर का एक इनवॉइस 5 या 6 लाइन आइटम में दिखता था. सो मेनी वन ऑफ अस वेर कंफ्यूज्ड कि कैसे हो रहा है, यानी कि अमाउंट 5 टाइम ज्यादा दिख रहा है और किसी का दिख नहीं रहा है. तो वो टेक्निकल ग्लिचेस के लिए हम ईमेल लिखते थे अथॉरिटीज को वगैरह, समझते थे, और कुछ कुछ लोगों ने कहा कि यार इग्नोर करो, बुक्स के हिसाब से ले लो. एट द सेम टाइम 18-19 में लगभग एडवांस रूलिंग आना चालू हो गया था, तो थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन ऐड होना चालू हो गया जीएसटी में. देन अपेलेट एडवांस रूलिंग आया. एट द सेम टाइम इवन एंटी प्रॉफिटरिंग अथॉरिटीज के कुछ ऑर्डर्स आए, और वो भी हंड्रेड्स ऑफ करोड़ के ऑर्डर थे. तो हमको लगा ठीक है, 17-18 पहला साल है, पहला फुल ईयर है जीएसटी का, शायद 19-20 में ना हो. 19-20 जब आता गया तो हमको बताया गया कि ई इनवॉइसिंग आने वाला है, एंड देन वी वर ऑल्सो टोल्ड कि न्यू रिटर्न सिस्टम आने वाला है. और मुझे से काफी सारे प्रोफेशनल थे, उनको लगा ये सही में होने वाला है, तो मैंने तो बुक भी लिख डाली, हमने बुक भी लिख डाली न्यू रिटर्न्स पे. हमने तो बाद में पता चला कि न्यू रिटर्न और 50 से ज्यादा ट्रेनिंग ले लिया न्यू रिटर्न सिस्टम पे. अनफॉर्चुनेट वेयर दोज पार्टिसिपेंट जिन्होंने वो अटेंड किया, टाइम इन्वेस्ट किया, हमारा तो टाइम गया है, उनका भी टाइम चला गया, दैट इज सेपरेट.
देन हमको कहा गया कि ई इनवाइसिंग आएगा. अगेन काफी सारे लोगों ने ई इनवाइसिंग के सेशन अटेंड किए, जीएसटी ने लगभग 20-30 लोकेशन पे फिजिकल ट्रेनिंग कंडक्ट किए, बिकॉज उन दिनों में, यानी कि उन दिनों की मैं बात करूंगा जहां पर वेबिनार नहीं होते थे, फिजिकल ट्रेनिंग होती थी, 200-300 लोग आते थे एंड वी यूज टू अटेंड एंड अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ ई इनवाइसिंग. तब हमको कहा गया कि अभी 19-20 इज नॉट द राइट टाइम, लेट अस पोस्टपोन इट, बिकॉज साल खत्म होते होते लगभग कोविड आ गया था, तो फिर वो आगे चला गया. एट द सेम टाइम 1920 में आपने देखा रहेगा 990 फाइलिंग हम कर रहे थे, तो काफी सारे जो फॉर्म्स थे उसमें काफी एरर आ रहे थे. जैसे अगर आप देखेंगे इनपुट कैपिटल गुड इनपुट सर्विस को जो बाइफरकेट करना है वो बराबर कर नहीं पा रहे लोग, बिकॉज वो कभी डेटा मांगा ही नहीं गया था इनिशियल डेज में. उसके बाद अगर हम देखते कि काफी सारे जो HSN रिलेटेड डेटा का आप डिटेल नहीं कैप्चर कर पा रहे थे, तो काफी सारे अमेंडमेंट चेंजेस किए. या हमको ये बताया सारे महानुभव प्रोफेशनल थे जिन्होंने GSTR 990 टाइमली फाइल कर दिया अलोंग विद दोस डिटेल्स जो रिक्वायर्ड ही नहीं थी. उनमें कुछ और थे हमारे जैसे लोग जिन्होंने ITC 04 भी फाइल कर दिया, जो बाद में बताया गया कि 17-18 इसके लिए एप्लीकेबल ही नहीं है. तो ये सब क्या कहते हैं कि अप्स एंड डाउन्स हो रहे थे प्रोफेशनल लाइफ में. एट द सेम टाइम 2021 आ गया जहां पर हमने कोरोना जैसा जो एक पैंडेमिक देखा, जो वर्ल्ड ओवर सबसे बड़ा डिजास्टर या सबसे बड़ा पैंडेमिक करके उभर के आया. एंड ग्लोबली कोई भी कंट्री ने, कोई भी कंट्री, बिकॉज 165 कंट्री से ज्यादा कंट्री में वैट या GST सिस्टम है, किसी ने भी नया कोई भी सिस्टम या नया कोई भी कंप्लायंस लाया नहीं, रादर हर कंट्री ने कंप्लायंसेस का बर्डन कम किया टैक्स पेयर से. नाउ एग्जैक्टली कोरोना के टाइम में ही, नाउ इंडिया इज अगेन यूनिक, वी आर एक्सट्रीमली यूनिक, सो इसी टाइम में जब सबसे बड़ा चैलेंजिंग टाइम है, ऑल ऑफ अस यानी कि जीएसटी पेयर्स वी आर टोल्ड दैट वी विल बी ब्रिंगिंग ई इनवॉइसिंग जो 1 अक्टूबर 2020 से आ गया. कैसे आया, क्या नहीं, कितना सक्सेसफुल फेलियर वगैरह है, उसका डेटा हमको एवरी टाइम बताया जाता है कि 5000 ई इनवॉइसेस रेज कर दिए गए. अभी वहां पर ये हमको देखना चाहिए वो सही में सक्सेस नंबर है, यानी कि आप पैरामीटर क्या लगा रहे, 5 करोड़ इनवॉइसेस रेज किए गए, इज इट अ पैरामीटर फॉर सक्सेस और इज इट अ पैरामीटर फॉर फेल्यूर. एंड आई विल हाईलाइट कि ये क्यों फेल्यूर हो सकता है, बिकॉज 17-18 के पहले एंड 17-18 के बाद अगर आप देखेंगे, जब हमने जीएसटी की तरफ जाना चालू कर दिया, द बेसिक थॉट प्रोसेस वाज दैट देयर वाज अ बेसिक ट्रस्ट बिटवीन द टैक्स पेयर एंड द टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन. और जैसे जैसे जीएसटी आया, 3.5 साल हो गए, अगर आप देखेंगे कि कंप्लीटली देयर इज अ डिस्ट्रस्ट, यानी कि टैक्स पेयर को भी लगता है कि दे डोंट वांट टू ट्रस्ट द टैक्स अथॉरिटीज, बिकॉज ये जब भी चेंजेस आते हैं, आप ट्विटर पे सोशल मीडिया पे देखिए कितना एंग्स्ट आता है लोगों का. एट द सेम टाइम टैक्स अथॉरिटीज भी अगर आप देखेंगे, बेस्ड ऑन द वे द टैक्स पेयर्स आर रिएक्टिंग टू द चेंजेस, दे आर ऑल्सो एक्चुअली रिएक्टिंग टू दोज थिंग्स. तो देर इज अ कंप्लीट डिस्ट्रस्ट विच यू कैन सी विच इज टेकिंग प्लेस राइट नाउ इन द लास्ट 3.5 years, एंड विच इज आई थिंक द बिगेस्ट वरीसम फैक्टर विच मोस्ट ऑफ द पीपल आर मिसिंग. बिकॉज जब आप क्वांटिटेटिव चेंजेस देखते हैं, न्यूमरस चेंजेस है. अगर आप देखेंगे जीएसटी के रूल्स की हम बात करें, लास्ट 42 months में लगभग 51 times रूल चेंज हो चुके हैं. और उसमें भी हमको ये समझना पड़ेगा कौन से रूल्स प्रोस्पेक्टिवली चेंज हुए, कौन से रिट्रोस्पेक्टिवली चेंज हुए हैं. और यहाँ तो रूल्स की बात कर रहे हैं, एक्ट एक अलग ही लेवल पे अमेंड हुआ है, लगभग 3 times अमेंड हुआ है. उसमें भी लगभग 70-80 times टोटल अमेंडमेंट हुए अलग अलग सेक्शंस में, वहां पर भी प्रोस्पेक्टिव रिट्रोस्पेक्टिव. एडिशनली देयर इज समथिंग नोन एज रिमूवल ऑफ डिफिकल्टी ऑर्डर्स, उसने भी एक अलग लेयर का कॉम्प्लिकेशन डाल दिया है. प्लस मोर देन 1000 नोटिफिकेशन सर्कुलर्स हैव बीन इशूड, एंड उसमें एक एडिशनल लेयर ऑफ कॉम्प्लिकेशन क्या जाता है, पहले नोटिफिकेशन इशू किया जाता है, फिर बाद में कोरिजेंडम इशू किया जाता है. सो पीपल आर नॉट सर्टन कि मैं नोटिफिकेशन देख रहा हूँ वो अमेंडेड अपडेटेड है क्या नहीं. कभी कभी कोई सर्कुलर इशू किया जाता है, जैसे ITSS का सर्कुलर इशू किया गया था, डिस्काउंट का सर्कुलर इशू किया गया था, बाद में उसको विड्रॉ कर दिया. सो टैक्स पेयर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज आ चुका है कि वो किसके ऊपर रिलाय करे. एंड दैट इज वेयर समवेयर मुझे लगता है कि जो हम जीएसटी का ग्रोथ देखते हैं, कहीं ना कहीं अगर आप दो पैरामीटर पे देखोगे, क्वांटिटेटिव ग्रोथ एंड क्वालिटेटिव ग्रोथ, ऑल द टाइम द टैक्स अथॉरिटीज आर लुकिंग एट क्वांटिटेटिव ग्रोथ, यानी टैक्स कलेक्शन बढ़ना चाहिए बढ़ना चाहिए बढ़ना चाहिए. टैक्स पेयर्स आर लुकिंग एट क्वालिटेटिव ग्रोथ, यानी जहां पर टैक्स पेयर्स का लाइफ थोड़ा ईजी होना चाहिए, कंप्लायंसेस कम होने चाहिए, वो दोनों भी नहीं हो पा रहा है. ना टैक्स कलेक्शन बढ़ रहा है बिकॉज टैक्स अथॉरिटीज उसकी वजह से परेशान है, एंड नॉट टैक्स कंप्लायंस कम हो रहा है, इसके लिए टैक्स पेयर या टैक्स प्रोफेशनल्स परेशान है. तो ये कहीं ना कहीं ये जो गैप है 3.5 साल में कम नहीं हुआ है, ये बढ़ता जा रहा है. और यहाँ पर सबसे अनफॉर्चुनेट पार्ट है, इवन मीडिया जो कवरेज करता है जीएसटी का, एवरी टाइम एवरी मंथ इफ यू लुक एट द डेटा, दे आर ऑलवेज टॉकिंग अबाउट क्वांटम,
कि 1 लाख करोड़ का कलेक्शन, 1.5 लाख करोड़ का, जो 1 लाख करोड़ के ऊपर तो भी गया नहीं, लगभग 1 लाख 1 लाख 10 हजार करोड़ का कलेक्शन. सो यू आर ऑलवेज टॉकिंग अबाउट जीएसटी एज अ क्वांटम, क्वांटम यानी क्वांटिटी के बारे में बात करें, बट क्वालिटी के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है. एंड मुझे लगता है वो सबसे बड़ा गैप है, दैट इज द बिगेस्ट चैलेंज, और उसकी वजह से ही गैप है, बिकॉज उसके ऊपर कोई बात ही नहीं करना चाहता, ना जीएसटी काउंसिल बात करना चाहता है. लास्ट 42 मीटिंग में कभी भी क्वालिटेटिव के ऊपर, ग्रोथ के ऊपर मुझे नहीं लगता कभी डिबेट या डिस्कशन हुआ है. उसके मिनट्स ऑफ द मीटिंग में नोटिंग है, एवरी टाइम जीएसटी काउंसिल कोई भी चेंज लाना चाहता है. क्यूआरएमपी का चेंज अगर हम बात करेंगे, 1 जनवरी से आने वाला है, वहां पर भी हमको बताया गया है कि इट वुड बी अ सिंप्लीफाइड स्कीम. द इंटेंट इज ऑलवेज सिंप्लीफिकेशन, बट वेन यू लुक एट द एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन, all of us will realize that it is never ever the case of simplification, and that is what the taxpayers are saying, the last 3.5 years record is not giving us the confidence that the changes which you are going to bring is going to simplify our life, but rather going to complicate our life. And that is what I think is the biggest worrisome factor which the tax authorities, it should be a concern, cause of concern to the GST council as well as tax authorities. At the same time, mujhe lagta hai, as a professional, agar hum ye sab changes dekhte hai, certainly most of us are putting our angst on the Twitter and social media. Certainly, we will always state and say that there are few professionals who will always write some negative stuff about GST. But I don't think so that is the way to approach GST. Yes, GST authorities be frustrated, jitna aap frustrated hai, because unka collection nahi ho pa raha hai aur aap compliances karte ja rahe ho. To yahan par mujhe lag raha hai ki agar aapko kuch feedback bhi dena hai, all time, every time, our feedback needs to be constructive feedback rather than destructive feedback. करेक्ट. सो इसी थॉट प्रोसेस के साथ आज हम अपना सेशन चालू करते हैं, एंड लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट आर द चेंजेस व्हिच हैव बीन प्रपोज, जिसकी वजह से आज हमारे जो संडे की शाम 7 बजे का जो टाइम है, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइम है फॉर फैमिली टाइम, मुझे लगता है कि वो आज हम जीएसटी के साथ स्पेंड करना चाहते हैं. सो देर आर मेजर चेंजेस इन द जीएसटी रूल्स विच आर गोइंग टू टेक प्लेस फ्रॉम 1st of January 2021, यानी नए साल का मुझे लगता है सबसे बड़ा जो सरप्राइज है. इसको हम 4 बास्केट में देखेंगे. एक इनपुट टैक्स क्रेडिट रिलेटेड कुछ चेंजेस है, रिटर्न्स रिलेटेड कुछ चेंजेस है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रिलेटेड कुछ चेंजेस है, एंड जो आपके लाइफ का जो आपका मुझे लगता है बेटर हाफ एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका बेटर हाफ अभी रिकंसिलेशन से, तो उसके रिलेटेड कुछ चेंजेस है, बिकॉज कहीं ना कहीं अगेन एंड अगेन गवर्नमेंट इज आस्किंग यू टू रिकनसाइल द डिफरेंसेस. अगर आप मैरिड मैन हो तो आपको पता है कि एवरी टाइम यू हैव टू रिकनसाइल द डिफरेंसेस विद योर वाइफ, तो सिमिलरली जीएसटी के साथ भी एवरी टाइम नाउ यू हैव टू रिकनसाइल विद सम और अदर थिंग. जब हम देखते हैं ये चेंजेस जो 94/2020 नोटिफिकेशन आए हैं उसके थ्रू है, लगभग जो रूल्स है आप सबको पता है कि 167 रूल्स में लगभग 10 इंपॉर्टेंट, मैं कहूंगा 9 to 10 रूल्स है जो अमेंड किए गए हैं. रूल 8 हो सकता है, 9 हो सकता है, 21 हो सकता है, 21A हो सकता है जो सस्पेंशन के बारे में बात कर सकता है, एंड प्लस एक नया रूल लाया गया है जो 86B, जिसके बारे में क्या कहते हैं कि बहुत वो चर्चा का विषय बन चुका है. करेक्ट. तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं, प्लस जो आपका सबसे बड़ा फेवरेट मुझे लगता है लास्ट 1 साल में जो टॉपिक रहा है, रूल 36 सब क्लॉज 4, उसके बारे में भी आज हम डिस्कस करेंगे, उसमें चेंजेस क्या हुए हैं. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. द फर्स्ट चेंज विच यू आर गोइंग टू डिस्कस इट अबाउट रूल 36 सब क्लॉज 4, बिकॉज इट डील्स विद इनपुट क्रेडिट, एंड ये जो रूल हुई है सभी टैक्स पेयर के लिए एप्लीकेबल है, यहाँ कोई भी एक्सेप्शन नहीं है. यानी जो भी टैक्स पेयर इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करता है जीएसटी लॉ में, उसके लिए रूल 36 सब क्लॉज 4 एप्लीकेबल है. तो पहला उसमें पॉइंट क्या, आपको सबको पता है 9th अक्टूबर 2019 को गवर्नमेंट ने चेंज लाया. वहां पर कहा गया कि आपका जो इनपुट टैक्स क्रेडिट आप जो ले रहे हो, एलिजिबल क्रेडिट बेस्ड ऑन योर 2A जो ऑनलाइन दिख रहा है, उससे आप ज्यादा से ज्यादा 20% एडिशनल क्रेडिट ले सकते हो. करेक्ट. नाउ बाद में उसको 1 जनवरी 2020 से उसको 20% से 10% कर दिया गया. फिर मार्च में कहा गया कि मार्च से लेकर अगस्त तक इस रूल को मत देखिएगा, बिकॉज कोरोना का टाइम है, तो आपको जैसा लेना है वैसा लीजिए, लेकिन सितंबर उसको रिकंसाइल करना है आपको. करेक्ट. और अभी आपको बताया गया है ले रहे हो वो 5% हो जाएगा. नाउ दैट इज आई वुड से इज वन ऑफ द बिगेस्ट चेंज व्हिच हैज टेकन प्लेस. अभी 1 जनवरी 2021 से जब 5% हो गया, तो आपके माइंड में इमीडिएटली आएगा भैया आगे क्या, आगे 5% ही रहेगा क्या? सर्टनली नो. हो सकता है कि 1 अप्रैल 2021 या उसके भी पहले 1 फरवरी 2021 को ही गवर्नमेंट कहे कि आपके पास अभी जितना ऑनलाइन क्रेडिट दिखेगा उतना ही आप क्रेडिट ले पाओगे. करेक्ट. दैट मींस नो एडिशनल और एक्सेस क्रेडिट वुड बी अलाउड टू यू. बट आप लोग को लगेगा चलो भैया 100% तो क्रेडिट मिला, लेकिन डोंट वरी, वो कहते हैं ना कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी. तो वो जो आपको 100% लग सकता है, हो सकता है गवर्नमेंट बाद में कहेगा बेस्ड ऑन योर ट्रैक रिकॉर्ड आप
आपको -5% यानी ऑनलाइन 100 GST 3B बराबर फाइलिंग कर रहे हैं, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकता है। कुछ दिनों बाद हो सकता है -10%, -20%, -25% हो जाएगा। सो ये जो पॉसिबिलिटीज है ये है, यानी कि आप उसको डिनाई नहीं कर सकते। वी होप दैट डज नॉट हैपन, बट अगर आप देखेंगे 1% का जो रूल आया है वो कहीं ना कहीं इसी डायरेक्शन की तरफ हमको दिखा रहा है। करेक्ट, ऑल द चेंजेस वी आर ऑल द टाइम टोल्ड दैट दे आर एक्चुअली फॉर पनिशिंग द नॉन जेन्युइन टैक्स पेयर, बट समवेयर आई थिंक समवेयर द जेन्युइन टैक्स पेयर इज ओनली गोइंग टू गेट पनिश्ड। यहाँ पर और दो तीन चीजें जो इंपॉर्टेंट आपको आस्पेक्ट याद रखना है कि कहीं पर भी वायलेशन होता है, ये जो 5% का रूल है जो पहले 10% था, नेचुरली द अथॉरिटीज आर नॉट गोइंग टू टेक योर सबमिशन, दे विल ओनली से कि एज पर रूल इफ यू आर वायलेटेड यू हैव टू मेक पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट एंड पेनल्टी, एज सिंपल एज दैट। यानी कि क्रेडिट अगर आपने ज्यादा ले लिया तो वहां पर कोई भी सुनवाई आपकी होगी, सिंपथी भी देंगे। कुछ टैक्स अथॉरिटीज बहुत अच्छे हैं, यानी कि दे विल लिसन टू योर कंटेंशन कि सर वेंडर ने फाइल किया है, उनका गलती है, ऑल दोस थिंग्स दे विल लिसन टू, बट एट द एंड ऑफ द डे दे विल से कि एज पर रूल दिस इज द लॉ ऑफ द लैंड यू हैव टू फॉलो, अगर आपने फॉलो नहीं किया तो इंटरेस्ट पेनल्टी का नोटिस आ जाएगा आपको। एंड दैट इज आई थिंक द बिगेस्ट वरी विच वी हैव दैट वी आर क्रिएटिंग सर्टन रूल्स इन द लॉ इटसेल्फ, यानी कि लॉ ही जो है ना वो इस तरह से बनाया जा रहा है। प्रैक्टिकली वी आर इंस्टेड ऑफ हैविंग रूल ऑफ लॉ वी आर लिटरली वन कैन से हम वी आर रूल्ड बाय लॉ, which is somewhere is not right, correct? यहाँ पर हम basis क्या लगा रहे हैं कि vendor ने tax payment नहीं किया, vendor ने return नहीं भरा, तो as a buyer I will lose my credits, correct? I have that all the time मेरे ऊपर वो क्या कहते तलवार लटकी हुई है। लेकिन look at the fate of the taxpayer, अगर मेरा 10 करोड़ का business है, correct? और अगर मैं assume करते हैं कि मेरा 8 करोड़ का purchases है, assume करते हैं, तो लगभग क्या हो जाता है 10 करोड़ का बिजनेस, 8 करोड़ का मेरा परचेसेस है, मेरा टोटल प्रॉफिट मार्जिन है 2 करोड़ रुपए का, उसमें भी मेरा सैलरी वगैरह जाके लगभग मुझे 1 करोड़ प्रॉफिट मिलता है प्रैक्टिकली, करेक्ट, थ्रू आउट द ईयर। लेकिन गवर्नमेंट क्या कर रहा है, 10 करोड़ के ऊपर आपको 18% का टैक्स पे करना है, यानी 1.8 करोड़ तो मेरा चला गया, प्लस 8 करोड़ जो मेरा परचेस साइड है उसके ऊपर भी मैं 20% है, 18%, यानी 1 करोड़ 60 लाख लगभग मैं पे कर रहा हूँ। तो आउटपुट का 1.8, परचेस का लगभग 1.6, यानी 2.4 करोड़ का मैं सिर्फ जीएसटी का कंप्लायंस का बात कर रहा हूँ, यानी 24% का, यानी मेरा टोटल प्रॉफिट मार्जिन 10% बिजनेस में से, लेकिन जीएसटी का रिस्क मैं कितना कैरी कर रहा हूँ 24-25%, एंड दिस रिस्क इज एप्लीकेबल टू ईच एंड एवरी कंपनी। अगर आप देखेंगे एज ए कंपनी 100 करोड़ का कोई कंपनी है 18% जीएसटी पे कर रहा है तो 18 करोड़ का रिस्क नहीं है, उसका परचेस देखिए 80-90 करोड़ परचेस होता है जिसके ऊपर वो 60-70 करोड़ जो भी रहेगा जीएसटी पे कर रहा है, वो भी क्रेडिट अगर उनके वेंडर नहीं पे करते, फॉर एग्जांपल अनफॉर्चुनेटली आपने पूरा परचेस स्टील का किया है भूषण स्टील से जो बैंकक्रप्ट हो चुका है, अभी आप क्या करेंगे, उन्होंने जीएसटी आर 1 या 3 भी नहीं भरा, तो एज अ बायर यू आर लूजिंग दैट क्रेडिट, यानी आपसे, यानी कि जो भूषण स्टील गया, किंगफिशर गया, उनसे रिकवरी नहीं होगा, किससे रिकवरी होगा, आपसे। यानी कि इज इट फेयर, यानी कि आर वी creating provisions in the law which are fair for genuine taxpayers, or we are actually creating provisions which are not going to be fair for the genuine taxpayer. तो वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा concern लग रहा है कि 3.5 सालों में GST council में किसी ने भी ये चीजों के ऊपर ध्यान दिया नहीं है या कोई ध्यान देना नहीं चाहता है, उसके ऊपर हम और आगे बात करेंगे। But before that, let us discuss the biggest surprise I would say of the new year. तो हैप्पी न्यू ईयर जैसा जो कहेंगे 1 जनवरी 2021 से आने वाला है, that is rule 86B. तो पहले जैसे ही रूल 86B आया तो ट्विटर पे काफी सारे लोगों ने अगेंस्ट सोशल मीडिया पे जब ट्विटर के ऊपर वो ट्रेंड चलाया तो इमीडिएटली गवर्नमेंट ने ट्विटर पे क्लैरिफिकेशन दिया दैट दिस इज एक्चुअली अ रूल विच यू आर ब्रिंगिंग टू कैच होल्ड ऑफ फेक इनवाइसिंग ट्रेडर्स के बारे में हम कैच होल्ड करना चाहते हैं इसके लिए। तो नेचुरली यहाँ पर फिर काफी सारे क्वेश्चन आ जाते हैं कि भैया फेक इनवाइसिंग कौन करता है, ये रूल किसको अप्लीकेबल है। तो अब ये रूल की जब हम बात करते हैं 86B, तो पहले थोड़ा रूल समझते हैं एंड बाद में उसका पीछे का जो रैशनल हो सकता है दैट वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड। तो पहले एक गवर्नमेंट ने नया कैटेगरी अभी क्रिएट कर दिया है, और वो कैटेगरी क्या है कि अगर आप देखेंगे कि 20 लाख रुपए का अगर आपका टर्नओवर है पर एनम तो आपको सर्विस टैक्स में, यानी कि सर्विस का रजिस्ट्रेशन नहीं लेना है जीएसटी में, बराबर, इफ यू आर अ सर्विस प्रोवाइडर। फिर वहां पर एक 40 लाख का गुड्स के लिए एग्जम्पशन है, 50 लाख का स्मॉल सर्विस प्रोवाइडर के लिए स्कीम है, 1.5 करोड़ तक का कंपोजिशन वालों के लिए है, 5 करोड़ का QRMP के लिए है। अभी एक नया नंबर उन्होंने ला लिया 6 करोड़ का कैटेगरी। ये 6 करोड़ का कैटेगरी यानी 6 करोड़ का कैटेगरी है क्या? नहीं, इट इज एक्चुअली स्प्लिट इनटू मंथ वाइज, यानी अगर आपका टैक्सेबल टर्नओवर 50 लाख से ऊपर है तो छोटे टैक्स पेयर 50 लाख पर मंथ का कैलकुलेशन होता है,
तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पर और एक आपको माइंड में बात रखनी चाहिए कि अगर आपके पास जो टैक्स पेयर है उसका समझो 3 करोड़ का टर्नओवर है, उसने 6 महीना 0 टर्नओवर कर दिया, करेक्ट, एंड अगले 6 महीना 50 लाख का टर्नओवर कर दिया, तो वहां पर ये आपको प्रोविजन एप्लीकेबल होगा। बिकॉज ये कोई भी मंथ में 50 लाख के ऊपर, बिकॉज ये पर एनम वाला एक प्रोविजन नहीं है, एक तो प्रीवियस ईयर या करंट ईयर ये कोई नहीं, इसमें इसमें सिर्फ मंथ के बारे में कहा कि नया प्रोविजन ला लिया, यानी कि दिस टाइम यू हैव टू अगेन थिंक इन अ डिफरेंट मैनर, फाइनेंशियल वाइज नहीं सोचना है आपको, आपको क्वार्टर वाइज नहीं सोचना है, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर नहीं सोचना है, आपको क्या सोचना है कि इस महीने का 50 लाख से ज्यादा मेरा टैक्सेबल वैल्यू का टर्नओवर है क्या। अभी टैक्सेबल वैल्यू का टर्नओवर के लिए अगर आप वो दिमाग लगाएंगे, कौन सा लॉजिक लगाएंगे कि भैया ई इनवॉइसिंग में टैक्सेबल टर्नओवर भी इंक्लूड करना है और एग्जम्प्टेड भी और एक्सपोर्ट भी, तो वो लॉजिक यहाँ पर मत लगाइए, बराबर है, वो ई इनवॉइसिंग का अलग लॉजिक है, इसका अलग लॉजिक है। इसका अलग लॉजिक क्या है, वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई अदर देन एग्जम्प्ट एंड जीरो रेटेड सप्लाई, बराबर है। तो अगर 50 लाख से आपका ये ज्यादा है तो आपको ये प्रोविजन एप्लीकेबल है, जहां पर आपको 1% ऑफ द टैक्स लाइबिलिटी, 1% ऑफ द टैक्स लाइबिलिटी यू हैव टू पे इन कैश, यानी कि आप मैक्सिमम 99% ही क्रेडिट आप यूज कर सकते हैं। अब ये चीज को हम एग्जांपल के साथ में समझते हैं, ये क्यूमुलेटिव रिक्वायरमेंट है, मंथली रिक्वायरमेंट है, इसको कैसे सेटिस्फाई करें, बट थोड़ा कपल ऑफ स्लाइड्स के बाद। बट पहले समझते हैं कि 1% का रिक्वायरमेंट क्यों आया, यानी कि ऐसे मैजिक नंबर 1% क्यों आया, व्हाई द गवर्नमेंट इज ब्रिंगिंग दिस काइंड ऑफ 1% रिक्वायरमेंट, करेक्ट। ये 1% का रिक्वायरमेंट इसके लिए ऐसा लग रहा है, रैशनल लग रहा है कि फर्स्ट कि काफी सारे फेक इनवॉइसिंग ट्रेडिंग के जो स्कैम गवर्नमेंट ने लास्ट 3.5 साल में जो बस्ट किए हैं, एंड ऑल ऑफ यू वुड बी सरप्राइज टू नो लगभग 1,20,000 करोड़ का टैक्स का अमाउंट इन्वॉल्व है, वैल्यू नहीं, 1,20,000 करोड़ का टैक्स अमाउंट जो अनर्थ किया है। और हमारा जो देखना है ये चीज को, फेक इनवॉइसिंग ट्रेडिंग को, हमारा ये मानना है कि ये तो टिप ऑफ द आइसबर्ग है, जो एक्चुअल नंबर रहेगा फेक इन्वेस्टिंग स्कैम का हो सकता है 6 से 7 गुना ज्यादा हो, बराबर है। तो नाउ गवर्नमेंट ने जो भी एनालिसिस किया 1,20,000 करोड़ के जो फेक इन्वेस्टिंग स्कैम्स है, तो प्राइमा फेसी दे आई थिंक दे हैव कम टू अ कंक्लूजन कि ये जो लोग फेक इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, जिन्होंने स्टेटमेंट दिए रहेंगे, गवर्नमेंट को बताया रहेगा, तो अथॉरिटीज को बताया रहेगा, तो ऑन एन एवरेज यहाँ पर 1% का कमीशन पे काम होता है। तो गवर्नमेंट इनडायरेक्टली क्या कह रहा है कि अगर आपको 1% कमीशन मिल रहा है कैश में, करेक्ट, तो गवर्नमेंट क्या कह रहा है, भाई आप पूरा टैक्स अमाउंट क्रेडिट के थ्रू नहीं पे रहेंगे, 1% कैश में आपको पे करना है। यानी अगर अगर कोई पर्सन ये 1% कैश में ले रहा है एंड गवर्नमेंट बोल रहा है 1% मुझे दे दो, तो उसके पास क्या बचेगा। सो दैट मीन्स दिस इज अ इनडायरेक्ट वे ऑफ स्टॉपिंग दिस पीपल फ्रॉम गेटिंग इन टू दिस बिजनेस, बिकॉज आपके पास कुछ हाथ में बचेगा ही नहीं, फेक इन्वाइसिंग आप करेंगे क्यों। एडिशनली प्लीज नोट, ये 1% स्टार्ट है, this is not the end, in days to come this is naturally going to increase to maybe 2.5% 5%, because right now the government just want to ensure that the angst against this particular provision is not going out of hand, and that the reason they are all the time, if you look at even the clarification, unhone kafi sare myths and facts karke unhone twitter pe ek series chala diya hai. Unfortunately yahan par bhi ek mujhe bahut bada concern aata hai ki gst law cannot be ruled by twitter and social media. We are talking about a country wherein there is a rule of law. If there has to be a clarification, it has to be by way of appropriate circular. One cannot rely on something which is being clarified by on Twitter. And what is the responsibility? Yani ki aap kisko ho, whom you are going to hold responsible for these kind of tweets? Legally, agar mujhe government ko koi reply dena hai, I have to communicate it with appropriate authority, no? By way of appropriate mechanism. Main thodi Twitter pe jaake mere reply submit kar raha hu. एंड कितने सारे लोग हैं जो अगर आप गांव में वगैरह जाएंगे, कौन ट्विटर देखता है, कौन लिंक्डइन सोशल मीडिया फॉलो करता है गांव में, बराबर है। मे बी देयर आर केसेस वेयर ट्विटर वी गॉट सम न्यूज़ इन द ट्विटर एंड लेटर इट हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम आउट देयर, एग्जैक्टली, यानी कि कौन फॉलो करेगा। वेरी वेरी राइटली अनुरुद्ध जी आपने हाईलाइट किया कि ये बहुत हो रहा है, एंड दैट इज अगेन अ कॉज ऑफ कंसर्न। आप देखेंगे एक्साइज लॉ, सर्विस टैक्स वगैरह में कहीं पर नहीं होता था, करेक्ट, मे बी मीन कि आप लॉ को डिजिटली रूल करें, बराबर, कहीं ना कहीं भी गो बैक टू द बेसिक्स कि जो भी आपको क्लैरिफिकेशन देने हैं दे आर मोर देन वेलकम, करेक्ट, वो आपको सर्कुलर के थ्रू देने चाहिए। एडिशनली व्हेन ऑल ऑफ यू विल अग्री कि दैट दिस काइंड ऑफ अ प्रोविजन जब लाया जा रहा है, और उसके साथ काफी सारे नए प्रोविजन है जो डिस्कस करेंगे, आई थिंक
before these provisions are put in the public domain or at the same time when they are put in the public domain, jo bhi uska rational hai, correct, that has to be put in the public domain so that people ka jo angst unnecessary wrong direction mein na chala jaye. Agar aapko lag raha hai ye genuine provision hona chahiye, so as a professional, we will also stand the taxpayer who is indulging into fake invoicing activity, correct? Rather, they can't become our cons. We don't provide services, or most of the chartered accountants will not be supporting these kind of people. So, कहीं ना कहीं तो the majority of the people, majority of the taxpayers will never ever stand with fake invoicing people. So, मुझे लग रहा है, लेकिन जो majority जो genuine people है, taxpayers है, उनको clarity देना चाहिए कि इनके लिए ला रहा है, लाया जा रहा है, इस तरह से होगा. But हो क्या जाता है, जो fake invoicing वाला है, वो तो Twitter पे है नहीं. वो तो मस्त, या तो कितने सारे फेक इन्वॉइसिंग वाले ऑलरेडी वो जेल में हैं, तो उनके भाई बंधु अभी काम कर रहे, दे आर नॉट एक्टिव ऑन ट्विटर और सोशल मीडिया, उनको अंग्रेजी भी आती नहीं पहली बात, तो हाउ आर दे गोइंग टू बी अवेयर अबाउट दी चेंजेस, करेक्ट. एडिशनली इसके बारे में हम बात करेंगे अभी कि 1% का किसी ने 2 महीना फॉलो नहीं किया, वो फेक वाले ने फेक इन्वॉइस देता गया, फॉलो नहीं किया, गवर्नमेंट का सिस्टम थोड़ी उसको स्टॉप करने वाला है, रिटर्न तो फाइल कर देगा, बाद में वो फिर से वैनिश हो जाएगा. तो इज इट गोइंग टू रियली हेल्प the collection of tax or actually stopping these kind of people is again a big question. Now, ye 1% ka jo provision hai, ye government ne bhi clarify kiya hai ki this is not going to impact each and every person in the country. There are 1.25 crore taxpayers in the country. But government ka data, jo Twitter pe again clarification aaya hai, kafi sare news channel ne bhi government sources ke through clarify kiya hai ki this provision is going to only impact 45,000 taxpayers. अगर 45,000 टैक्सपेयर्स को इंपैक्ट करने वाला है, तो मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट के पास तो पूरा सीबीडीटी के पास और सीबीआईसी के पास पूरा डेटा है, तो वो 45,000 टैक्सपेयर को क्यों नहीं नोटिस भेज दिया स्ट्रेट अवे कि यू शुड मेक पेमेंट ऑफ टैक्सेस इन कैश, एंड दे कुड हैव मेड अ रूल कि नोटिफाइड पर्सन शुड बी मेकिंग पेमेंट ऑफ टैक्सेस 99% थ्रू क्रेडिट एंड 1% थ्रू कैश, एंड 5% लगा ना उनको पे करने के लिए. बट उन्होंने क्या कहा, नो दिस इज नॉट गोइंग टू बी अ सिस्टम असेसमेंट, 86B आपको अप्लीकेबल है क्या नहीं, ये आप सेल्फ असेसमेंट करेंगे, बिकॉज जीएसटी लॉ तो सेल्फ असेसमेंट लॉ है, तो अभी आपको पढ़ना है, समझना है, एंड देन बताना है कि अप्लीकेबल है क्या नहीं. तो क्या कंडीशन डाला है, अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, यानी कि अगर आप कोई कंपनी हो, कोई अगर आप फर्म हो, अगर आप HUF हो, करेक्ट, तो यहाँ पर कोई भी आप में से, अगर आप कंपनी हो, तो कंपनी ने 2 लाख से ज्यादा इनकम टैक्स पे किया है लास्ट 2 फाइनेंशियल ईयर्स में, जहां पर ड्यू डेट रिटर्न फाइलिंग का एक्सपायर हो चुका है, यानी क्या 18-19 तक, बराबर है, यानी असेसमेंट ईयर 1920 तक का मैं बात कर रहा हूँ, बराबर है. तो उस साल में अगर आपने 1 लाख से ज्यादा इनकम टैक्स पे किया, यानी आपका प्रॉपर स्टैंडिंग है टैक्स अरेना में, तो वहां पर आपको कोई भी ये 1% का प्रोविजन अप्लीकेबल होगा नहीं. अगेन अनफॉर्चुनेट, जैसे हम कह रहे हैं कि ये जो प्रोविजंस है, ये समझने के लिए मुझे देखना पड़ेगा कंपनी का पेमेंट है क्या नहीं, डायरेक्टर का पेमेंट है क्या नहीं, पार्टनर है तो 2 पार्टनर ने पेमेंट किया है क्या नहीं, बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज का इनकम टैक्स का मैं डेटा मंगा लूँ, यानी कि एक टैक्सपेयर के पास या टैक्स प्रोफेशनल के पास इतना सारा डेटा होता भी है क्या जीएसटी रिटर्न फाइलिंग करते वक्त. कहीं ना कहीं ये मुझे लगता है बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, ये अथॉरिटीज को समझना चाहिए. प्लस जो प्रोविजन जिस तरह से द वे दे हैव बीन ड्राफ्टेड, क्वेश्चन आ जाता है कि दोनों का कंप्लायंस करना है क्या, यानी कि कंपनी का भी 2 लाख के ऊपर होना चाहिए और डायरेक्टर का भी 2 लाख के ऊपर होना चाहिए क्या. जो हमने जो रीड किया है रूल को, उससे ऐसा लग रहा है कि दोनों में से एक जन का भी 2 लाख के ऊपर है, सो यू डोंट हैव टू वरी, करेक्ट. यहाँ पर भी जो टर्मिनोलॉजी यूज की है वो कौन कौन सा किया है, मैनेजिंग डायरेक्टर एंड होल टाइम डायरेक्टर, व्हाट अबाउट अदर डायरेक्टर, उनके बारे में बताया नहीं गया है. यानी कि आप कंप्लायंस करते वक्त किसका टैक्स पेमेंट चेक करने वाले हैं, बट प्राइमरी फेस आप अज्यूम कर सकते हैं कि किसी भी एक डायरेक्टर का भी अगर आपका हो गया 1 लाख के ऊपर पेमेंट, यू डिड नॉट वरी. बट अगेन दिस लीव्स सो मेनी डाउट्स. तो ये लगता है कि ये एग्जाम्पल के साथ, करेक्ट, प्रॉपर सिनारियो के साथ, ये क्यों नहीं प्रोविजन सर्कुलर के साथ क्लैरिफाई किया गया विल इन एडवांस. अदरवाइज क्या हो जाता है कि जब क्लैरिटी आता है तो नोबडी विल गोइंग टू रेज क्वेश्चन, बट अगेन दे डोंट प्रोवाइड एनी क्लैरिटी. सिमिलरली इनकम टैक्स के जैसा उन्होंने कहा है कि अगर आप जीएसटी में आपको अगर रिफंड मिल चुका है, 2 टाइप का रिफंड, इनपुट टैक्स क्रेडिट का या तो आपका इन्वर्टेड ड्यूटी का, यानी कि इफ यू आर वेरी फॉर्चुनेट इनफ कि आपको एक प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपको रिफंड मिला है, तो इन केस में भी आपको ये 86B एप्लीकेबल नहीं होगा. लेकिन जैसा हमने कहा, किसी सीबीडीटी के पास पूरा इनकम टैक्स का डेटा है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पास पूरा कंपनी का और डायरेक्टर का डेटा है, सीबीआईसी के पास पूरा रिफंड का डेटा है, तो आप टैक्सपेयर को क्यों कह रहे हो कि आप जाके आपके खुद के रिकॉर्ड के हिसाब से चेक करो, करेक्ट. और यहाँ पर सीबीआईसी ने, सीबीडीटी ने पीआईबी रिलीज के थ्रू सबको कम्युनिकेट किया था कि हमने तो एमओयू भी साइन कर लिया है, तो ये सब डेटा आपके पास है, आपने एमओयू साइन कर लिया है, सो व्हाई यू आर पुटिंग द ओनर्स ऑन 1.25 करोड़ टैक्सपेयर्स एंड देन टेलिंग देम कि चेक करो कि आपको एप्लीकेबल है क्या नहीं.
अभी ट्विटर पे एफएक्यू में एक बोला गया है कि ये सिर्फ 6 करोड़ के ऊपर के टर्नओवर वालों को अप्लीकेबल होगा, लेकिन ऐसे अज्यूम करिए एक सिचुएशन कि कोई टैक्स पेयर है जिसका टोटल टर्नओवर 2 करोड़ है और उसने पूरा बिलिंग मार्च में ही कर दिया 2 करोड़ का, यानी कि 50 लाख के ऊपर हो गया वो, तो 50 लाख के ऊपर हो गया तो उसको ये 1% प्रोविजन अप्लीकेबल हो जाएगा। तो ट्विटर पे जो क्लैरिफिकेशन आ रहा है उसका रियली कोई बैकिंग या रैशनल भी नहीं दिखता है कहीं ना कहीं। और ये सीजनल बिजनेस में होता है कि नॉन जेन्युइन में नहीं होता है? कितने सारे जो फर्टिलाइजर बिजनेस में काम करते हैं वो तो खरीफ मौसम और रबी मौसम दो ही मौसम में उनको कमीशन मिलता है, बाकी साल भर बैठे रहते हैं। कभी कभी तो एक आधा मौसम खराब हो जाता है बिकॉज ऑफ सर्टन सिचुएशन, केमिकल जो बेचते हैं या फर्टिलाइजर बेचते हैं तो उनको एक ही महीने में पूरा बिजनेस हो जाता है, प्रैक्टिकली पॉसिबल है, लेकिन ये सब चीजें को इग्नोर कर दिया जा रहा है। एंड कहीं ना कहीं जो एमओयू वगैरह गवर्नमेंट खुद साइन कर रहा है दूसरे डिपार्टमेंट के साथ उनको यूज नहीं कर दिया जा रहा है। आप 1.25 करोड़ टैक्स पेयर को बोल रहे हो कि आप डिटरमाइन करो और देखो 86 भी अप्लीकेबल है क्या नहीं। एडिशनल यहाँ पर कहीं ना जो गवर्नमेंट के खुद के डिपार्टमेंट है, पीएसयूज है, लोकल अथॉरिटीज है, स्टैचुटरी अथॉरिटीज है, उनको एक्सक्लूड कर दिया है। अगर सही में पीएसयू को एक्सक्लूड करना है तो आप ये भी देखिएगा, व्हाई नॉट इंफोसिस ऑफ द वर्ल्ड, टेक महिंद्रा ऑफ द वर्ल्ड, व्हाई दे शुड नॉट बी एक्सक्लूडेड? यानी कि यू कैन ट्रस्ट पीएसयू, लेकिन एट द सेम टाइम व्हेन यू आर ट्रस्टिंग पीएसयू डज दैट मीन कि आपने बीएसएनएल को कभी शोकॉट नोटिस नहीं दिया है? करेक्ट, आपने कभी ओएनजीसी को या किसी को शोकॉट नोटिस नहीं दिया है एज इनडायरेक्ट डिपार्टमेंट? आई थिंक यू हैव ऑलवेज बीन गिविंग दोज नोटिसेस एज ए सीबीडीटी सीबीआईसी टू देम, यानी कि स्टिल बट यू आर स्टिल अज्यूमिंग दैट दे आर नॉट गोइंग टू इंडल्ज इन टू दिस एक्टिविटी। But at the same time, I am saying, why you are not then giving this kind of concession to certain listed companies? जैसा आपके नवरत्नज है, वैसे भी कुछ इंडिया के भी नवरत्न है ना private sector players. Why we are starting with a distrust? Why you want us as a tax professional to check whether, say, if I am taking example of Mr. Ambani, why you want me to check whether Mr. Ambani has paid 2 lakh as taxes or not? Correct? Whether his company has paid taxes or not? Why I should do that? Why you can't exclude those people also? Somewhere that is again seems to be a bit again a fear of untrust, जो कहेंगे ना कि not distrust यहाँ दिख रहा है, जो नहीं होना चाहिए GST में जैसे हम आगे बढ़ रहे यहाँ पर नहीं होना चाहिए। Plus commissioner वगैरह को power भी दिया है that after such verification and safeguards as he may deem fit, these people can be removed from this requirement. But again ये कैसे determine होगा, उसका क्या rational होगा? commissioners सर के पास जब हम जाएंगे तो कौन से बेसिस पे वो करेंगे, आपने डॉक्यूमेंट कौन सा सबमिट करना है, व्हेन ही विल डीम फिट, ये कोई रैशनल नहीं दिया गया है। अगेन दैट इज यू आर नॉट गिविंग अ राइट मैकेनिज्म फॉर टैक्स पेयर्स टू से कि मैं ये कंडीशन में फुलफिल नहीं करता हूँ तो ये मैं सबमिट करूंगा तो हो जाएगा, नो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइडेड। प्लस यहाँ पर एक एडिशनल पॉइंट है, ये 1% जो कंडीशन है इट इज क्यूमुलेटिवली टू बी अप्लाइड अप टू द सेड मंथ ऑफ द फाइनेंशियल ईयर। तो यानी अगेन ये इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा, ये फाइनेंशियल ईयर वाइज रिक्वायरमेंट है। यानी अगर हम बात करते हैं फाइनेंशियल ईयर 21-22 की, तो अप्रैल मंथ में आपको कंपलसरी प्रैक्टिकली आपको 1% पे करना ही पड़ेगा, कम से कम बिकॉज फाइनेंशियल ईयर वाइज है, बराबर है? तो 1 अप्रैल 2021 से जब नया साल चालू हो जाएगा तो अप्रैल मंथ में कम से कम 1% पे करना ही पड़ेगा अगर आपको 86 भी एप्लीकेबल है तो। अगर आपने समझो अप्रैल में 5% पे कर दिया तो 5 महीने आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिकॉज क्यूमुलेटिवली अप्लाई होगा वो। ये कैसा मेथड गवर्नमेंट अप्लाई किया है, जैसा आपने देखा रहेगा आपका बैंक अकाउंट में मिनिमम बैलेंस रहता है ना, तो मिनिमम बैलेंस 5,000 रुपए है लेकिन आपने 15,000 एक महीने में रखा तो 3 महीने आपको टेंशन नहीं प्रैक्टिकली, समथिंग लाइक दैट। बट ये क्यूमुलेटिवली अप्लाई करना, यानी कि वो प्रोफेशनल्स या टैक्स और पेयर ये सब कैलकुलेशन कब करेगा, उसके पास टाइम है क्या ये करने के लिए? बिकॉज वो बेचारा ऑलरेडी आपका ईवे बिल में बिजी रहता है, जीएसटी R1 में बिजी रहता है, 3B में बिजी है, जीएसटी R9 में बिजी है, 9B 9C में बिजी है, एंड ये सब छोड़ के उसको बाकी बिजनेस भी करना है। सो हाउ मच टाइम यू वॉन्ट हिम टू इन्वेस्ट, कहीं ना कहीं ये मुझे लगता है बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। प्लस ये फाइनेंशियल वाइज रिक्वायरमेंट दिया है, क्यूमुलेटिव दिया है, तो इसके बारे में बाय वे ऑफ एग्जाम्पल क्यों नहीं क्लैरिटी लाई? रूल जब आते हैं तो रूल्स में आप इलस्ट्रेशन भी ऐड कर सकते हैं। अच्छा, रूल्स में नहीं ऐड करने तो आप सर्कुलर के थ्रू कर सकते हैं, बट होगा क्या, अभी सर्कुलर आएगा, गारंटेड आएगा, बट 2-4-5 दिन बाद आएगा, बट वो तब तक कहते हैं को पूल के नीचे पानी बह गया होगा। सो अगेन इट विल क्रिएट सम कंफ्यूजन एंड देन यू विल प्रोवाइड सम रिलैक्सेशन और क्लैरिफिकेशन विच इज अगेन कैन बी अवॉइडेड, यानी कि जो चैलेंजिंग सिचुएशन में पुट करके फिर सोल्यूशन देना, आई थिंक दैट इज समथिंग विच नीड टू अवॉइड। प्लस अगर आप देखेंगे इसमें कुछ जेन्युइन टैक्स पेयर भी फंसने वाले हैं कि न्यूली रजिस्टर्ड MNCs है, जो एक्सपोर्टर है
लेकिन उन्होंने अब तक रिफंड क्लेम ही नहीं फाइल किया है। यानी कि एज ए गवर्नमेंट यू शुड बी हैप्पी कि दे आर नॉट कमिंग टू यू फॉर रिफंड क्लेम। आपके पास से 1 लाख रुपए के 1 रुपए भी नहीं लिया तो आप कह रहे हैं 1 लाख रुपए मेरे से लेके गया तो आपको अप्लीकेबल नहीं है। तो जितने भी पेंडिंग रिफंड क्लेम है लोग इमीडिएटली अप्लाई कर देंगे, आपका कैश फ्लो चला जाएगा कहीं ना कहीं, करेक्ट? तो whether this provision is going to help the government or is going to work against the government, that itself needs to be understood. Plus, कितने सारे taxpayers हैं जिन्होंने 1920 में काफी सारा माल जो है उनके दुकानों में भर के रखा था, लेकिन 6 महीना लगभग दुकानें बंद थी। एडिशनली दुकानें खुल भी गई तो भी कितने सारे लोग दुकान में गए नहीं। आप जो पार्टिसिपेंट है आप खुद बताइए कितने सारे लोगों ने लास्ट 8 महीने में नए कपड़े खरीदे हैं, शर्ट्स पैंट सूट कितने लोगों ने खरीदे, शूज, करेक्ट? हो सकता है आपने टी शर्ट और बरमूडा खरीदे है, बट वो छोड़ के तो किसी ने खरीदा ही नहीं कुछ नया। इसका मतलब क्या है कि काफी सारे जो क्लोथ्स है, जो बैग्स है, शूज है, वो स्टॉक में पड़ा है, क्रेडिट एक्युमुलेट हो चुका है। तो इस टाइम पे टैक्स पेयर्स को सपोर्ट चाहिए, ना कि आप उनको बोलो कि नहीं 99% क्रेडिट के थ्रू पे करो और 1% थ्रू कैश। कितने सारे लोग लॉस में बेच रहे आज गुड्स, 40% 60%, करेक्ट? क्यों बेच रहे? बिकॉज स्टॉक क्लियर नहीं होगा, नया स्टॉक नहीं आएगा तो कौन खरीदने वाला है। और कितने सारी चीजें हैं, जैसा लेदर की मैं गुड्स की बात करता हूँ, हमारे कुछ लार्ज क्लाइंट्स है उनके लेदर को फंगस लग गया है, एंड देन फंगस लग गया तो दे हैव टू सेल। जो क्लोथ्स है वो भी खराब हो जाते हैं कहीं ना कहीं, ऐसे नहीं कि इमीजिएटली, बट अगेन वो 1-2 साल पुराना हो जाता है फैशन, सो दे हैव टू सेल एट लॉसेस। एडिशनली जो फर्स्ट टाइम स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर्स है, जो 18 साल के लड़के 19 साल के लड़के जो आगे का फ्यूचर का ओला ऑफ द वर्ल्ड उबर्स ऑफ द वर्ल्ड बनाने वाले है, उनको भी आप ये सब चीजों से गो थ्रू करवाने वाले हो। उनका कोई ट्रैक रिकॉर्ड था ही नहीं और ना कभी होने वाला है, बराबर है? आज आप कोई भी ओला उबर वगैरह जो भी आज स्टार्टअप है अपने इंडिया में, अगर हम बात करते हैं ओला है, फ्लिपकार्ट है, ओयो है, 10 साल पहले का इनका इनकम टैक्स का रिकॉर्ड आप चेक करिए, इनके पास पैन कार्ड भी नहीं रहेगा। कितने सारे स्टार्टअप फाउंडर्स के, जिनका आज वर्ल्ड के बिगेस्ट स्टार्टअप फाउंडर्स में या जिनके यूनिकॉर्न्स है, लेकिन 10 साल पहले का आप रिकॉर्ड देखिए, ये तो 12-14 साल के लड़के थे उस टाइम पे, करेक्ट, जब उन्होंने स्टार्टअप, लेकिन अभी आपको 1% पे करना है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि, और ये स्टार्टअप के टाइम पे भले 1% अमाउंट छोटा होगा, बट स्टिल इट इज अ बिग अमाउंट फॉर देम इन कंपैरिजन। अगर आप कैलकुलेशन में देखोगे वो छोटा लगेगा, बट आर यू अगेन मीन्स यू आर नॉट ट्रस्टिंग दोज यंग स्टार्टअप ओनर्स? व्हाई? बिकॉज यू नो देर आर फ्यू पीपल हु आर एक्चुअली मिसयूजिंग दिस प्रोविजन। एंड फाइनली मुझे लगता है कि आर वी देन क्रिएटिंग अ सिचुएशन जहां पर देर इज नो बैकिंग, इनफ बैकिंग इन द एक्ट इटसेल्फ। अगर आप सेक्शन 49 देखेंगे पेमेंट का वगैरह, यहाँ पर आप पूरा प्रोविजन देखिए, कहीं पर भी वर्ड नहीं है कि दैट यू कैन रेस्ट्रिक्ट द इनपुट टैक्स क्रेडिट, करेक्ट? इट माइट बी सब्जेक्ट टू सर्टन कंडीशंस, बट रेस्ट्रिक्शंस कहाँ से आप ला रहे हो, वो कहीं पर है नहीं। यानी कि एक्ट में प्रोविजन नहीं है लेकिन रूल में ला लिया, तो अगेन दिस वुड बी चैलेंज। सिमिलरली रूल 36(4) तो ऑलरेडी चैलेंज किया जा चुका है, सो अगेन होगा क्या, साल भर ये चलता रहेगा, हाई कोर्ट वगैरह में ये रिट पिटीशन फाइल हो जाएंगी, एंड अगेन एडिशनली फाइनली विल बी एट द सेम प्लेस बिकॉज दिस रूल विल बी स्टक डाउन। सो इज इट रियली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस? आई थिंक इफ इट इज ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, इट इज एक्चुअली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस फॉर कंसल्टेंट्स एंड लॉयर्स, नॉट फॉर द टैक्स पेयर्स। प्रैक्टिकली अगर हम कहेंगे सेम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है तो, सो आई थिंक दिस इज समथिंग वी आर टू रियली बी वरीड अबाउट, दैट आर वी, वॉट काइंड ऑफ जीएसटी वी आर क्रिएटिंग फॉर द फ्यूचर। प्लस अगर आप देखेंगे 1% की शुरुआत है, जैसे हमने कहा आने वाले कुछ दिनों में ये 1% से अगेन इट विल इंक्रीज टू 5% एंड अगेन इट विल ब्रिंग इट्स ओन लेयर ऑफ कॉम्प्लिकेशन। सी अगर आप देखेंगे 3.5 सालों में ग्लोबली आप देखिए कोई भी कंट्री में जहां पर भी जीएसटी लॉ लाया गया, 165 कंट्री का आप एनालिसिस करेंगे ना, तो या तो जीएसटी लॉ जब लाया था वो बहुत सिंपल लाया था उन्होंने, एकदम प्लेन वैनिला सिंपल, एंड बाद में उन्होंने क्या किया, इंडस्ट्री के रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको कॉम्प्लिकेट कर देंगे बिकॉज इंडस्ट्री स्पेसिफिक प्रोविजन ऐड कर दिए, यानी सिंप्लिसिटी से वो कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ गए। कुछ कुछ कंट्री ने बहुत कॉम्प्लेक्स लॉ लाया एंड बाद में उन्होंने कहा कि भैया मल्टीपल रेट जो रहेंगे वो मल्टीपल रेट्स नहीं रहेंगे, अभी 2 टायर रेट रहेंगे, फिर सिंगल टायर रेट रहेगा, तो कॉम्प्लेक्सिटी से वो सिंप्लिसिटी की तरफ गए। मुझे लगता है इंडिया एक अकेला जीएसटी या वैट ज्यूरिडिक्शन रहेगा जहां पर हमने कॉम्प्लेक्सिटी से चालू किया एंड एडिशनल हम नया कॉम्प्लेक्सिटी लेवल ढूंढ रहे हैं अभी, यानी कॉम्प्लेक्सिटी से कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ जा रहे हैं, कॉम्प्लेक्सिटी से सिंपल सिंप्लिसिटी की तरफ आ ही नहीं रहे, कोई डिरेक्शन ही नहीं दिख रहा है 3.5 साल के बाद भी। तो ये था आपका रूल 86B और उसके रिलेटेड प्रोविजंस। एडिशनली अभी एक नया गवर्नमेंट ने चेंज रूल 59 में किया है, जहां पर काफी सारे टैक्सपेयर्स ये करते थे कि जीएसटीआर 1 तो फाइल करते थे लेकिन 3 भी फाइल करना भूल जाते थे प्रैक्टिकली,
बिकॉज उनके पास या तो पेमेंट करने के लिए कैश नहीं है या तो वो चल रहा है तो चल रहा है, कि जब कुछ रुक जाएगा तो करेंगे। यहाँ पर होता क्या था, जब आप 3B फाइल नहीं कर रहे हो तो जो गुड्स का सप्लायर है, जो गुड्स ट्रेडर का है, उसका तो ईवी बिल रुक जाता था तो उसका बिजनेस रुक रहा है, तो वो फिर अपना GST या 3B भर के आगे बढ़ जाता था। लेकिन सर्विस प्रोवाइडर का क्या, जो कॉन्ट्रैक्टर है, मुकादम है, करेक्ट, जो अलग अलग मैन पावर सप्लायर्स है, करेक्ट, तो ये सब लोगों के लिए कोई रुकाने के लिए कोई प्रोविजन ही नहीं है। यू कॉन्ट स्टॉप देयर बिजनेस बिकॉज वो ईवी बिल रेज नहीं कर रहे। तो गवर्नमेंट को ये पता चला कि ये GSTR1 भरते जाते, 3B भरते नहीं है, एंड 3B नहीं भरते तो हम ईवी बिल वगैरह कोई फैसिलिटी तो रोक नहीं सकते उनका। हो सकता है अगले आने वाले कुछ सालों में उनका ई इनवॉइस रोक दिया जाए, आपका IRN ही जनरेट ना होगा। जैसे आज ईवी बिल जनरेट नहीं होता ना गुड्स वालों का, तो वैसा IRN जनरेट नहीं होगा अगर आपने 3B या GSTR1 फाइल नहीं किया। तो वो कंडीशन जो है, जो ईवे बिल का रिक्वायरमेंट था वो गुड्स वालों के लिए था, सर्विस वालों के लिए था नहीं। तो अभी इनडायरेक्टली ये सर्विस सेक्टर वाले के लिए भी ये GSTR1 अगर आप भर रहे हो और 3B नहीं भर रहे हो तो इनडायरेक्टली आप GSTR1 भी रोक दिया जाएगा, यानी कि 2 महीने के बाद आप इनवॉइस रेज करेंगे तो भी GSTR1 में आप फाइल नहीं कर पाएंगे, यानी आपका रिसिपिएंट को क्रेडिट नहीं दिखेगा, तो नेचुरली वो आपका पेमेंट रुका देगा। तो ये मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये सब जो प्रोविजंस है ये कहीं ना कहीं ये चैलेंजिंग प्रोविजंस है बराबर ये सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए। तो एज अ प्रोफेशनल अगर आप ज्वाइन कर रहे हो आज तो ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास सर्विस प्रोवाइडर क्लाइंट्स है जिन्होंने लास्ट 3, 4, 5, 6 महीने से रिटर्न नहीं फाइल किए 3B, इमीडिएटली उनको बता दीजिए कि आपका GSTR1 भी अभी रुकने वाला है। आप खुद को आपको पता रहेगा कितने सारे पेयर रहेंगे जो GSTR1 फाइल करते 3B नहीं। ऑब्वियसली दिस इज कम्प्लीटली इनकरेक्ट, कहीं ना कहीं मुझे भी वी ऑल्सो एग्री की एज अ कंपनी या कोई भी इंडिविजुअल रहेगा ही शुड नेवर एवर इंडल्जेंट टू दिस एक्टिविटी GSTR1 फाइल कर रहा है और 3B नहीं फाइल कर रहा है, करेक्ट। बट यस देयर आर फ्यू पीपल जहां पर कैश क्रंच होता है, कंपनी पे नहीं करती है, बिकॉज पूना में हमको पता है कि कितने सारे ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनीज है जिन्होंने डेढ़ डेढ़ दो दो साल से पेमेंट नहीं दिए है। तो जो सप्लायर है, करेक्ट, मैन पावर सप्लायर, वो कहाँ से GST भरेगा, उसको तो सैलरी देने के लिए, लेबर को पेमेंट करने के लिए पैसा नहीं है। सो आई थिंक दे आर गोइंग टू गेट इन टू अ बिग सूप, कहीं ना कहीं दिस इज गोइंग टू पुट अ बिग क्वेश्चन मार्क ऑन द वर्किंग कैपिटल ऑफ दिस स्मॉल पीपल, एंड नेचुरली इनका बिजनेस हैम्पर हो जाएगा। आई एम नॉट सेइंग दैट इनको बिजनेस बंद हो जाएगा तो आप GSTR3B का एक्सटेंशन दो, आई एम नॉट सेइंग दैट एट ऑल, बट कहीं ना कहीं इस रिक्वायरमेंट का, GSTR1 का जो रिक्वायरमेंट आ रहा है, अभी आप 3B फाइल नहीं किया तो 1 नहीं फाइल कर पाएंगे, या आप राइटली कम्युनिकेट भी कर रहे हैं क्या टैक्स पेयर के साथ, जो स्मॉल टैक्स पेयर है जिनके ऊपर इंपैक्ट आने वाला है, बिकॉज इनके ऊपर इंपैक्ट आएगा, इनका बिजनेस बंद हो जाएगा तो नेचुरली हु विल बिकम बिगर द ऑल द ऑनलाइन पोर्टल्स ऑफ द वर्ल्ड। तो मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये क्लैरिटी गवर्नमेंट ने एडवांस में देनी चाहिए। लेकिन कभी कभी क्या हो जाता है कि GST के जो डिसीजंस है ये इकोनॉमिक रिलेटेड डिसीजन, टैक्स रिलेटेड डिसीजन है, बट इसको पॉलिटिकल लेयर भी रहता है। तो जो रियली कम्युनिकेट करना है वो कभी भी आपको दिखेगा नहीं कि कम्युनिकेट किया जा रहा है स्मॉलर टैक्स पेयर के लिए। व्हाई? बिकॉज स्मॉलर टैक्स पेयर शायद दे विल नॉट बी हैप्पी विद दोज चेंजेस, करेक्ट, दे विल बी एंग्री अबाउट दोज चेंजेस। तो कहीं ना कहीं वो राइटली वर्ड नहीं, बट एट द एंड ऑफ द डे दिस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स, दिस इज अबाउट GST, दिस इज अबाउट टैक्सेशन सिस्टम ऑफ द कंट्री, करेक्ट। अनलेस एंड अंटिल इट इज बीइंग पुट अक्रॉस अप्रोप्रिएटली टू द टैक्स पेयर्स, अनलेस एंड अंटिल दे बीइंग कम्युनिकेटेड, आई डोंट थिंक सो दे आर गोइंग टू कंप्लाई। And that's where I think the government authority, GST Council, need to be very vocal about these changes if they feel that these changes need to be carried out. Otherwise, again, आप क्या कर रहे हो कि smaller taxpayer को तो कुछ कर नहीं सकते because political कहीं ना कहीं हो सकता है कि वोट बैंक है, उसको टच नहीं करना चाहते हैं, but at the same time, large taxpayer का आपने input tax credit restriction डाल दिया है section 16 में, बराबर है। यहाँ पर लास्ट टैक्सपेयर्स के लिए कोई स्टेप्स नहीं लिया जाता है कि जब भी स्मॉल टैक्सपेयर का अगर GSTR1 बंद कर दिया, बराबर है, तो आपने जितने भी बायर्स है उसके, उनको ईमेल भेजा है क्या कि भैया जो आपका ये 10 वेंडर है, जो 10 वेंडर्स है जिनका मैंने GSTR1 फाइल करवाना बंद कर दिया, क्यों बंद करवा दिया, बिकॉज 3B नहीं फाइल किया, तो आपने ये जो बायर्स है उनको कम्युनिकेट किया है क्या, उनको नहीं करेंगे, क्यों, बिकॉज अगेन इट माइट बी सीन एज अ पॉलिटिकल मूव अगेंस्ट द स्मॉलर टैक्सपेयर। But I don't think, is it right then? You are allowing smaller taxpayer not to pay, not to file, correct? And at the same time, you are taking away the right to claim credit from the last taxpayer. Jabki last taxpayer 80% of the entire tax collection, they actually make payment of 80%, but you are actually weakening them. You are taking away additional credits from them rather than collecting it from the taxpayer who are actually committing default, correct? I am saying it is not about small and large taxpayers. It is actually about a defaulter and non-defaulter. You need to stand with
the defaulter person, and jo genuine hai, you have to support them. Unfortunately, exactly opposite ho raha hai, which is again a bit a cause of concern. Additionally, agar hum baat karte hai, ek naya provision aaya hai to suspend the GSTR, GST registration of a person, correct? और ये जो प्रोविजन है इसके बारे में भी रूल जो 21 है यहाँ पर रूल 2A करके उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है. तो यहाँ पर जो प्रोविजन है ये बिट वरीसम प्रोविजन है, बिकॉज यहाँ पर क्या कहा गया है कि अगर GSTR 1 एंड 2A का कंपैरिजन करके और सच अदर एनालिसिस, ये कौन सा एनालिसिस होगा, क्या क्राइटेरिया होगा, कोई भी पता नहीं है अभी हमको, सिर्फ और सच अदर एनालिसिस, अगर वहां पर सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस या एनोमलीज आती है जहां पर आपको दिख रहा है कॉन्ट्रावेंशन हो रहा है जीएसटी प्रोविजंस का, करेक्ट, विच में लीड टू कैंसिलेशन. अभी आप कैंसिलेशन के लिए बात करेंगे तो कौन सा प्रोविजन है, रूल 21, जहां पर चार सिनारियोज में कैंसिलेशन होता है. अभी एडिशनल तीन सिनारियोज ऐड किए हैं ये नोटिफिकेशन 94 में, यानी टोटल 7 सिचुएशन में, बराबर है, अगर आपको दिख रहा है कि कैंसिल हो सकता है तो इन सच केसेस इमीडिएटली आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो सकता है, करेक्ट. अभी इसमें कितने बार ये हो सकता है कि जेन्युइन टैक्सपेयर का रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो जाए, कैसे, मैं आपको शेयर करता हूँ. वी नो फ्यू टैक्सपेयर्स जो परचेस एक HSN नंबर से करते हैं लेकिन सेल दूसरे HSN नंबर से करते हैं. अभी ऐसा क्यों करते हैं, उनको फ्रॉड करना है क्या, टैक्स रेट कम पे करना है क्या, टैक्सेस कम पे करना है क्या, ऐसा कुछ भी नहीं है. तो HSN नंबर परचेज जब कर रहे हैं वो लार्ज कंपनी से परचेज करते हैं, वो कंपनी HSN नंबर लगा के देता है, बराबर है. जब वो सेल कर रहे हैं दे आर सेलिंग टू अनदर मल्टीनेशनल, वो मल्टीनेशनल का कहना है कि भैया आपका जो HSN नंबर है वी वॉन्ट एक्सेप्ट, हमारे हिसाब से ये प्रोडक्ट का ये HSN नंबर होना चाहिए, बिकॉज वो कह रहे हैं कि बाकी के जो चार वेंडर है जिनसे हम परचेस कर रहे हैं वो भी यही HSN नंबर लगाते हैं. टैक्स रेट 18% ही है दोनों, सभी HSN में जो हम बात कर रहे हैं सब जगह 18% रेट है. तो रेट की बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर इश्यू क्या हो रहा है कि HSN नंबर, कस्टमर बोल रहा है मुझे ये चाहिए प्रैक्टिकली, बिकॉज उनके हिसाब से वो बराबर है. तो यहाँ पर परचेस एक HSN से, सेल दूसरे HSN में, इट्स आई ना बोली प्रैक्टिकली इट माइट बी वन ऑफ द कॉज ऑफ कंसर्न, बिकॉज काफी सारे फेक इन्वॉइसिंग में ये देखा गया है कि आप स्टील परचेस कर रहे हो प्लास्टिक बेच रहे हो, ये देखा गया है. तो ये HSN के बेसिस पे क्या हो जाएगा, जेन्युइन टैक्सपेयर का भी इमीडिएटली सस्पेंड हो जाएगा. और यह सस्पेंड करते वक्त ये नहीं बताया जाएगा, आपको अपॉर्चुनिटी नहीं दिया जाएगा, पहले सस्पेंड होगा. और सस्पेंड होने के वक्त क्या होगा, आपको एक ईमेल आएगा. अभी पहली बात, ईमेल कम्युनिकेशन, आई नो कि हाईकोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट में बोला है कि इट्स अ वैलिड मोड ऑफ कम्युनिकेशन, लेकिन अब ये भी देखिएगा जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेते वक्त किसका ईमेल आईडी दिया जाता है, कितने बार टैक्स प्रोफेशनल का दिया जाता है, कितने बार उसके अकाउंटेंट का दिया जाता है जो छोड़ के चला गया, या उसको हो सकता है कोरोना की वजह से निकाल के दिया गया है, हो सकता है डायरेक्टर का दिया गया हो जो अब्रॉड में बैठा है, करेक्ट. तो उस ईमेल आईडी को जा रहा है जहां पर कोई ट्रैक कर रहा है क्या पता नहीं, लेकिन ये पूरे प्रोविजन में ये कहीं पर नहीं लिखा गया कि ईमेल के साथ स्पीड पोस्ट से भी एक नोटिस भेजिए ना सस्पेंशन अगर हुआ है तो. सस्पेंशन ऑफ जीएसटी नंबर इज अ बिग स्टेप, यू आर हॉल्टिंग बिजनेस ऑफ अ टैक्स पेयर. राइट टू कैरी ऑन बिजनेस इज वन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स अंडर कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 19(1)(f). वो आप राइट हॉल्ट कर रहे हो एंड वहां पर आप सिर्फ एक ईमेल के थ्रू हॉल्ट कर रहे हो. कांट यू पुट मेंशन इन द रूल्स कि आप स्पीड पोस्ट से भी भेजोगे, ऐसी कौन सी कयामत है, कौन सी कॉस्ट बढ़ने वाला है गवर्नमेंट का स्पीड पोस्ट से भेजने से. बट प्रॉब्लम क्या है, अगर किसी का स्पैम में चला गया, मेरे पास कितने टैक्सपेयर आपके पास भी आए रहेंगे कि स्पैम में चले गए मेल, तो रिस्पॉन्ड नहीं करेगा 30 दिन के अंदर, नहीं किया तो क्या, कैंसिलेशन का रिस्क है, करेक्ट. तो ऑल दिस पास्पेक्ट जब रूल ड्राफ्ट किया जाता है कहीं ना कहीं वो ध्यान ही नहीं दिए जा रहे, तो मुझे लगता है वो सब कॉज ऑफ कंसर्न है कहीं ना कहीं. तो आई थिंक दोज नीड्स टू बी अप्रोप्रिएटली एड्रेस्ड. एडिशनली यहाँ पर जो है, यानी कि जब सस्पेंड हो जाता है कोई टैक्सपेयर का रजिस्ट्रेशन, इसका इम्पैक्ट क्या है, अगर आप देखोगे आप टैक्सेबल सप्लाई कर नहीं पाएंगे, आप टैक्स इनवॉइस इश्यू नहीं कर पाएंगे, आप जीएसटी अमाउंट चार्ज नहीं कर पाएंगे, यानी जब तक सस्पेंड रहेगा तब तक आपको दुकान बंद करके रखना है, एज सिंपल एज दैट. एंड दिस इज पर्टिकुलरली ट्रू फॉर B2B केसेस, बिकॉज जो B2B केसेस वाला सिचुएशन है, जब आप कोई कंपनी को सप्लाई कर रहे हो वो तो आपसे लेगा ही नहीं सस्पेंड हो गया, तो हो सकता है कि आप डीलिस्ट ही कर दिए जाओ, बिकॉज उनको क्या लेना देना है, वो कहते हैं आपके जैसे तो 10 मेरे पास वेंडर है, आप सस्पेंड किया है कोई ना कोई तो प्रॉब्लम है ना. प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि एज अ प्रीतम मौर्य, अगर किसी ने मेरे ऊपर कोई एलिगेशन किया कि प्रीतम मौर्य हैज डन समथिंग, बाद में कोर्ट केस हुआ, कोर्ट में जाके मुझे बाइज्जत बरी कर दिया, लेकिन आपको पता है सोसाइटी में इमेज कैसा रहता है फिर वो पर्सन का, भले कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया, व्हाट इज द इमेज, कि पुलिस लेके आके चली गई, लेके गई वहां पर कोर्ट में पेश किया गया और बाद में बाइज्जत बरी कर दिया. तो सस्पेंशन का भी एग्जैक्टली सिमिलर सिचुएशन होने वाला है काफी सारे स्मॉल टैक्सपेयर के साथ.
आप जब सस्पेंड कर दोगे लार्ज कंपनीज विल डायरेक्टली डीलिस्ट देम, बिकॉज लार्ज कंपनी का थोड़ी इतना टाइम है कि भैया उसका चेक करते रहे कि वो सस्पेंशन जेन्युइन था नॉन जेन्युइन था, करेक्ट, या क्या हुआ. तो ये कहीं ना कहीं ये सब कंसर्न्स है जो मुझे लगता है कि पहले एड्रेस करने चाहिए. और यहाँ पर इसके लिए काफी सारे टैक्स पेयर कह रहे हैं कि दे नीड टू हैव दिस राइट टू बी हर्ड, बिकॉज ये बेसिक राइट है हर टैक्स पेयर का कि आप सस्पेंड करना चाहते हो 24 आवर्स का तो टाइम दीजिए ना, ज्यादा ना मत दीजिए. आपको लग रहा है भाई कि ये फेक इनवॉइसिंग वाला, 24 आवर्स का दीजिए. कौन सी 24 आवर्स में ऐसी कयामत आने वाली है. 3.5 साल से ये प्रोविजन कभी था नहीं, 3.5 साल बाद अभी हम ये प्रोविजन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं. तो 3.5 साल हम रुक सके, अभी हम एक दिन भी नहीं रुकना चाहते. तो कहीं ना कहीं ये थॉट प्रोसेस आना चाहिए कि राइट टू बी हर्ड क्यों होता है, बिकॉज कोई जेन्युइन टैक्स पेयर रहेगा उसके पास 24, 48, 72 आवर्स का भी टाइम रहेगा. तो आपके पास आके भाग के वो आएगा आपके पास और ये डॉक्यूमेंट आपके पास सबमिट करेगा कि भाई मैं जेन्युइन हूँ, मेरा सस्पेंड मत करिएगा. बट ये अपॉर्चुनिटी भी कहीं ना कहीं उसे छीन लिया जा रहा है, दैट द रीजन स्मॉल टैक्स पेयर्स आर अ बिट वरीड. यहाँ पर ऑब्वियसली जो ट्विटर पे फैक्ट एंड मिथ का जो ये है कि यहाँ पर स्पेसिफिकली लिखा है सच एक्शन विल नॉट अफेक्ट जेन्युइन टैक्स पेयर्स, बट प्रैक्टिकली ये अफेक्ट होता है कि नहीं होता है ये आप जेन्युइन टैक्स पेयर से पूछिएगा. अगर एज ए CBIC अगर आपको सही में लगता है कि ऐसे केसेस नहीं होते हैं, यू क्रिएट ई मेल आई डी जहां पर आप जेन्युइन कंसर्न्स ऑफ द टैक्स पेयर आप रिसीव करिएगा. आपको लग रहा है तो जहां पर टैक्स पेयर खुद आपको ईमेल लिखेंगे, आप उनको फीडबैक मांगिएगा 3.5 साल में कि कोई जेन्युइन टैक्स पेयर को सही में कोई परेशानी हुई है क्या. करेक्ट, नॉट अ सिंगल ईमेल आईडी हैज बीन गिवन बाय GST काउंसिल जहां पर कोई आपको अप्रोच कर सके, कोई चैलेंजेस है तो रेज कर सके. रिफंड के मैं आपको केसेस बता सकता हूँ, 3.5 साल से जेन्युइन टैक्स पेयर के रिफंड अटके हुए है. लगभग हमने खुद को तभी 58 या 59 ईमेल लिखे है लेकिन कोई रिजोल्यूशन नहीं. तो एज अ प्रोफेशनल वी आर ओनली वर्किंग इन द फील्ड ऑफ GST. एक टैक्स पेयर था जिसका GSTR1 अपलोड नहीं हो रहा था सिस्टम में, 15 महीने हमने फॉलो किया, 15 महीना उसके बाद उसका GSTR1 अपलोड हुआ. फॉर्चुनेटली आई वुड से बाय गॉड्स ग्रेस दैट पर्सन वॉज एक्चुअली एक्सपोर्टर. अगर डोमेस्टिक रहता तो उसको बिजनेस ही बंद करना पड़ता, बिकॉज जो कस्टमर थे तो पैसा देते नहीं थे, बोलेंगे GSTR1 ही फाइल नहीं किया तुमने. तो ये सब कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि अगर सही में आपको लग रहा है जेन्युइन टैक्स पेयर को कोई एरर या चैलेंज नहीं आना चाहिए, आई थिंक द गवर्नमेंट नीड टू कलेक्ट समथिंग एज ए ग्राउंड रियलिटी. ये चैलेंज वो कहीं ना कहीं मिसिंग है. प्रोविजन में लिखा है कि भैया अगर कोई टैक्स अथॉरिटीज को लगता है कि इफ ही डीम्स फिट हिज सस्पेंशन कैन बी रिवोक्ड, बट व्हाट इज मीन बाय डीम्स फिट, इसके बारे में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है. आप बताइए ना, ये 10 क्राइटेरियाज है, यानी कि हाउ दैट ऑफिसर जिसने सस्पेंड किया है कोई पर्सन का रजिस्ट्रेशन नंबर, वो पर्सनल गारंटी पे के थोड़ी किसी का इन्वोकेशन जो सस्पेंशन रिवोक करने वाला है, वो तो बोलेगा रूल बुक किधर है. तो रूल बुक में अगर 10 डॉक्यूमेंट देने के बाद वो सस्पेंशन रिवोक हो सकता है, तो आप मेंशन करिए ना प्रोविजन में या सर्कुलर के थ्रू क्लैरिटी लाइए. लेकिन अभी होगा क्या, अभी नहीं लाएंगे, 2-4-5-10-15 दिन बाद लाएंगे. तब तक अगेन जैसे हम कहेंगे कि एंग्स्ट काफी हो चुका रहेगा प्रोविजन के अगेंस्ट. So somewhere again that is an incorrect approach, because हम पहले साल में नहीं है GST के, 3.5 साल हो चुके हैं GST में हमको आके. तो कहीं ना कहीं ये सब पॉइंट जो है वो गवर्नमेंट को वेल इन एडवांस थिंक थ्रू करने चाहिए. एंड ये थिंक थ्रू करने के लिए गवर्नमेंट के पास थिंक टैंक है. ऐसा नहीं है कि GST काउंसिल में सिर्फ एक ही पर्सन है, यहाँ पर तो हर स्टेट से सेंटर से रिप्रेजेंटेटिव है, यहाँ पर स्टेट से सेंट्रल GST अथॉरिटी से ऑफिसर्स है. एंड ऑफिसर को 25-25, 50-50 साल का ग्राउंड लेवल का एक्सपीरियंस है स्टेट अथॉरिटीज को, तो उनके ग्राउंड लेवल एक्सपीरियंस को भी तो कहीं ना कहीं क्यूमुलेटिवली यूज किया जा सकता है. वो कहीं ना कहीं मिसिंग लगता है ये जो प्रोविजन हम देखते हैं तो. करेक्ट, बिकॉज दे ऑल्सो नो वेयर द जेन्युइन टैक्स पेयर्स गेट ट्रैप्ड अननेसेसरीली. तो वो कहीं ना कहीं वो एकदम ऐसे ये प्रोविजन के बाद तो ज्यादा ही मिसिंग लग रहा है. जैसे हम बात कर रहे थे कि सस्पेंशन कब होगा, अगर आपने कोई एक्टिविटी किया जो कैंसिलेशन करवा सकती है, तो कैंसिलेशन में जैसे हमने कहा कि 4 एक्टिविटीज पहले स्पेसिफाइड थी कि आप कोई बिजनेस कर रहे हो, कोई बिजनेस है, यानी सिंपली जैसा अगर प्रीतम और ने, अगर ये उनका ऑफिस है पुणे में, अगर मैंने बाजू वाला प्रीमाइसेस ले लिया, करेक्ट, इसके बाजू में एक ऑफिस है वो मैंने नया ऐड कर लिया, एंड वहां से मैं ये कर रहा हूँ और मैं भूल गया, अज्यूम करिए भूल गया मैंने प्रीमाइसेस ऐड करना, तो दिस रूल विल से दैट आई कैन माय रजिस्ट्रेशन कैन बी कैंसल्ड. ये नहीं चेक किया जा रहा है ये रूल में कि प्रीतम मौर्य ने GST पे किया है कि नहीं टोटल, बिकॉज अगर प्रीतम मौर्य प्रॉपर GST पे कर रहा है टोटल अमाउंट पे, ये ऑफिस है और दूसरे ऑफिस है, विल एडिशन ऑफ रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रीमाइसेस, विल इट, शुड इट लीड टू कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन.
बराबर है, बट इसके बारे में रूल 21 के बारे में कहीं डिटेल में लिखा ही नहीं गया है कि ये सिर्फ और सिर्फ तब यूज होगा जब कोई फ्रॉडुलेंटली टैक्स भी नहीं पे कर रहा है, बट इतना ही प्रोविजन है। सिमिलरली कोई इशू करता है इनवाइसेस वगैरह इन वायलेशन, सिमिलरली सेक्शन 171 जो एंटी प्रॉफिटिंग प्रोविजन है, अगर आप सेक्शन 171 पढ़ेंगे उसका सब क्लॉज 1 पढ़िएगा अगर आप कभी टाइम मिलता है तो, उसमें सिर्फ और सिर्फ 34 वर्ड्स है, 34 वर्ड्स लिखे हैं उसमें, एंड आप अज्यूम कर रहे हैं कि वो 34 वर्ड के बेसिस पे टैक्स पेयर कैलकुलेट करे एंटी प्रॉफिटिंग बेनिफिट और पास ऑन करे कमेंसरेट रिडक्शन टू द टैक्स पेयर कंज्यूमर्स। कोई क्लैरिफिकेशन दिया नहीं आज तक 3.5 साल में कि कॉम्पिटिशन या कैलकुलेशन कैसा होगा। एवरी टाइम अगर आप देखेंगे 3.5 साल में नापा के ऑर्डर आप ध्यान से पढ़ेंगे, नापा ने एवरी टाइम टैक्स पेयर और नापा के बारे में एवरी टाइम उनके कभी बनी ही नहीं, टैक्स अथॉरिटीज यानी कि नापा एक कह रहा है और टैक्स पेयर एक कह रहा है और ऑलमोस्ट एवरी मैटर इज गोइंग टू हाई कोर्ट। क्यों? बिकॉज आपने मेथोडोलॉजी कभी दिया नहीं एंटी प्रॉफिटरिंग का। प्रोविजन वॉज ब्रिलियंट, अमेजिंग प्रोविजन एंटी प्रॉफिटरिंग का, करेक्ट। इंडिया वॉज द ओनली थर्ड कंट्री, इसके पहले मलेशिया में था, ऑस्ट्रेलिया में था, वी वर द थर्ड कंट्री टू इंट्रोड्यूस दिस प्रोविजन, बट अगेन इम्प्लीमेंटेशन के वक्त बाय वे ऑफ एग्जाम्पल हमने दिया नहीं तो नेचुरली उसका कंप्लायंस बराबर हुआ नहीं तो डायरेक्टली शो कॉज नोटिस में ट्रिगर कन्वर्ट हो गया। एंड दैट्स वाई एवरी केस जहां पर भी एंटी प्रॉफिटिंग प्रोविजन का अमाउंट आता है 10 करोड़, 50 करोड़, 100 करोड़ आप देखेंगे हर कोई हाईकोर्ट में जा रहा है। प्लस रूल 10 है जो सिर्फ बैंक अकाउंट का डिटेल के बारे में बात कर, वो भी नहीं दिया तो भी आपका कैंसिल हो सकता है। अभी ये 4 के साथ और 3 सिनेरियो ऐड कर दिया। अभी सेक्शन 60 में आपको पता है कितनी सारी कंडीशन है, 180 डेज का कंडीशन है, तो किसी ने 180 डेज का कंडीशन यानी कि ज्यादा क्रेडिट ले लिया, 180 डेज का कंडीशन फुलफिल नहीं किया, जिन्होंने 180 डेज का कंडीशन देखा ही नहीं, फुलफिल किया ही नहीं, कर भी नहीं पाएंगे। सब ने वेंडर का पेमेंट रोक के रखा है, 25 करोड़ टैक्स पेयर है, 50% अगर क्रेडिट ले रहे हैं तो 60 लाख टैक्स पेयर आप किसी का भी रिकॉर्ड चेक करिएगा, किसी ने भी 180 डेज पेमेंट नहीं किया रहेगा, मैक्सिमम वेंडर्स का, मैं नहीं कह रहा हर कोई कंपनी है लेकिन मैक्सिमम लोगों ने 180 डेज का वायलेशन किया रहेगा। अभी ये कंडीशन डाल दिया है कि अगर आप वायलेशन करते हो सेक्शन 16 का 180 डेज का भी तो भी आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता है। नाउ शुड दिस काइंड ऑफ स्मॉलर वायलेशन जहां पर शो कॉज नोटिस दिया जा सकता है टैक्स पेयर को, इंटरेस्ट का रिकवरी किया जा सकता है टैक्स पेयर से, तो ये कैंसिलेशन की तरफ होना चाहिए क्या? बराबर है। एडिशनली अगर आप GSTR 1 ज्यादा दिखा रहे हैं, 3 भी कम दिखा रहे हैं, और ये कितने बार होता है, जेन्युइनली होता है, GSTR 1 अगर आप देखेंगे हायर दिखा दिया, 3B में कम कर दिया बिकॉज करेक्शन कर दिया बाद में, लेकिन उसको अपॉर्चुनिटी भी नहीं दिया जा रहा है, डायरेक्टली कैंसिलेशन की बात हो रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो इंटेंट करते हैं ना मेंस रिया कि रॉन्ग इंटेंशन जो है वो हाईलाइट होना चाहिए, वो लिखा ही नहीं है। तो रूल्स में क्या होता है, रूल्स आर बीइंग इंप्लीमेंटेड बाय द ग्राउंड लेवल टैक्स अथॉरिटीज, दे डोंट गो इनटू द इंटेंशन ऑफ द टैक्स पेयर, और जब उनको गाइडेंस नहीं मिलता है ये रूल्स दे गेट इंटरप्रिटेड इन अ डिफरेंट मैनर एंड टिपिकली टैक्स जेन्युइन टैक्स पेयर के लिए चैलेंजेस क्रिएट करते हैं। इवन वायलेशन ऑफ रूल 86B कैन ऑल्सो लीड टू कैंसिलेशन, यानी 1% की जो हम बात कर रहे हैं कि बहुत छोटा अमाउंट है लेकिन गलती से आपने नहीं पे कर दिया, अज्यूम करते हैं आपने गलती से नहीं पे कर दिया, आपने 99,000 इनकम टैक्स पे किया था, आपको लगा राउंड अप करके 1 लाख पे कर दिया तो मुझे एप्लीकेबल नहीं, अज्यूम करिए तो आपने वायलेट कर दिया 86B, करेक्ट, तो फिर आपका कैंसिलेशन हो सकता है रजिस्ट्रेशन का। तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है काफी सीवियर प्रोविजन इंट्रोड्यूस किया गया है। फैक्ट और मिथ में ये कहा गया है कि दैट दिस इज ओनली फॉर फ्रॉडस्टर, बट प्रैक्टिकली प्लीज नोट करिएगा ये सही में फ्रॉडस्टर्स के लिए अगेंस्ट यूज हो गया जेन्युइन, ये क्या कहते हैं कि वो ब्रह्मदेव भी अभी बता नहीं सकते, करेक्ट। एंड इम्प्लीमेंटेशन के वक्त हर किसी ने देखा है provisions were never implemented in the way in which they were actually intended for. अभी हम देख रहे हैं कि government जो every time changes आते हैं ना, हम tool के बारे में बात करते हैं, tool कौन सा, यहाँ पर आप Twitter में देखिएगा sophisticated tool like BIFA, data analytics, AI and ML, AI यानी artificial intelligence, ML यानी machine learning, तो we are talking about sophisticated tools for tax authorities, लेकिन जो genuine buyer है, जो गुड्स परचेस कर रहा है, सर्विस परचेस कर रहा है कंपनी से, बराबर है, वेंडर से, उनको कोई भी टूल नहीं दिए गए उनके उनके लिए एक सेक्शन 149 था कंप्लायंस रेटिंग, 3.5 साल से कंप्लायंस रेटिंग भी नहीं दिया गया है, यानी टैक्स अथॉरिटीज के लिए अमेजिंग ब्रिलियंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग वाले टूल, हम ये नहीं करें उनके पास नहीं होने चाहिए, 110% उनको आप एम्पावर करिएगा ताकि फ्रॉडस्टर्स को वो कैच कर पाए,
लेकिन जो जेन्युइन टैक्स पेयर्स है उनको भी तो आप थोड़े टूल दीजिए ना, उनके लिए कोई टूल नहीं है। तो कहीं ना कहीं अगेन आर यू स्टैंडिंग विद द जेन्युइन टैक्स पेयर्स और फ्रॉडस्टर्स, ये बिग क्वेश्चन होता है, बराबर है। तो ये बिग यानी कि मुझे लगता है सबसे बड़ा यही क्वेश्चन है कि टूल क्यों नहीं दिए जा रहे जेन्युइन वालों के लिए। ई वे बिल के बारे में अगेन अभी अगर आपने 2A जो प्रोविजन है जैसे हम बात कर रहे थे अभी 2A का, वो भी अगर आपने वायलेट कर दिया सो प्रैक्टिकली जो GSTR 1 ज्यादा भर दिया आपने उसकी वजह से सस्पेंड हो गया आपका, करेक्ट। तो प्रैक्टिकली अगेन आप ई वे बिल जनरेट नहीं कर पाएंगे। एंड फाइनली जो वन ऑफ द इम्पोर्टेंट चीज है ई वे बिल रिलेटेड कि पहले 100 दिन के लिए आपको एक दिन का वैलिडिटी के लिए एक दिन का वैलिडिटी मिलता था, लगानी है प्रैक्टिकली आपको 200 किलोमीटर के हिसाब से एक दिन का वैलिडिटी मिलेगा। अब ये प्रोविजन क्यों आया, तो लोग क्या करते थे कि 100 किलोमीटर के रिक्वायरमेंट के लिए एक ई वे बिल बनाया और 4-5 ट्रिप कर दिया एक इनवॉइस के बेसिस पे सेम गुड्स का, तो बचा लिया टैक्स आपने। तो फ्रॉडस्टर कर रहा है ये, तो उसको कैच करने के लिए 200 किलोमीटर का रिक्वायरमेंट, लेकिन कितने बार जाम्स हो जाते हैं, घाट सेक्शन रहते हैं, कितने बार टाइम लिमिट वहां पर ज्यादा हो जाता है, तो 200 किलोमीटर भी बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। कुछ अगर आप कोकन एरिया में जाएंगे, कितने सारे एरियाज है जहां पर ये डिफिकल्ट हो सकता है चैलेंजिंग टाइम, यानी कि 200 किलोमीटर पर डे भी मीट करना। नॉर्मली एवरेज अगर आप देखेंगे कमर्शियल ट्रक 300-350 किलोमीटर चल जाते हैं एक दिन में, लेकिन कुछ कुछ एरियाज है जहां पर ये डिफिकल्ट होता है। तो आप चेंजेस ला रहे हो 1 जनवरी से, बट अगेन यहाँ पर ये चेंजेस किसको कम्युनिकेट होने चाहिए, ट्रांसपोर्टर को। उसके बारे में ये रूल्स अंग्रेजी में या हिंदी में भी आते हैं पैरेलली, बट उसके बारे में कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है ट्रांसपोर्टर्स को। प्लस ये प्रोविजन जब हम बात करेंगे इसके बारे में ये भी नहीं बताया है कि भैया ट्रक आज निकला 28 तारीख को, 1 जनवरी पे वो रोड पे है, बराबर है, वो शायद 5 जनवरी को पहुंचने वाला है, तो 1 जनवरी से 5 जनवरी उसको 200 किलोमीटर का रिक्वायरमेंट लगेगा नया है 100 किलोमीटर वाला। हमारे हिसाब से तो ओल्ड वाला 100 किलोमीटर पर डे का वैलिडिटी रहना चाहिए। अगर आपने बाद में रिन्यू कर दिया तो उसके बारे में क्या, तो हमारे हिसाब से भी ओल्ड ही लगना चाहिए, लेकिन इसके बारे में कोई क्लैरिफिकेशन नहीं, करेक्ट। और जो ट्रांसपोर्टर ट्रक लेके निकला है जो शायद 25 तारीख को निकला है दिसंबर को, वो 5 जनवरी को पहुंचने वाला है, उसको थोड़ी ये सब चीजें पता है, तो आप ये क्लैरिटी दीजिएगा। आई थिंक कहीं ना कहीं ये सब क्लैरिटी मिसिंग है। एंड ऑल दिस प्रोविजंस, ऑल दिस चैलेंजेस के साथ अभी नए जो रजिस्ट्रेशन है जो एग्जिस्टिंग वालों के लिए थे जो अभी डिस्कस किए, जो नए रजिस्ट्रेशन है उनके लिए भी आपने क्या कर दिया अभी कि बायोमेट्रिक अदर ऑथेंटिकेशन ये रिक्वायर्ड है, बिकॉज कोई फ्रॉड करके भाग जा रहा है, जैसे कि आपने देखा रहेगा फ्रूट वेंडर है, कोई ड्राइवर है, उनको अभी करोड़ों का नोटिस दे रहे हैं। बट कहीं ना कहीं ये 3.5 साल बाद जब इस तरह के नोटिस हम देख रहे हैं, नाउ ये किसका फेल्यूर है, इज इट फेल्यूर ऑफ द जेन्युइन टैक्स पेयर्स या इज इट फेल्यूर ऑफ द सिस्टम जहां पर रजिस्ट्रेशन पहले इस तरह से दिए गए। तो अगेन ये नहीं कह सकते हम कि ये फेक वाले लोग है इसके लिए जेन्युइन वालों को ट्रबल करेंगे, करेक्ट। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो कहते हैं ना कि गेहूं के साथ धुन पीसे जाते हैं, तो यहाँ पर वो धुन के साथ गेहूं पीसे जा रहे हैं कहीं ना कहीं, तो ये अगेन थोड़ा इनकरेक्ट है। जो अदर ऑथेंटिकेशन वो भी हम कौन से कोरोना के टाइम में ला रहे हैं, यानी कि वो टैक्स पेयर जाएगा वो फिंगरप्रिंट देगा, उसका अवेलेबिलिटी हो सकता है वो होम टाउन में बैठा है, उसका कंपनी चालू करनी है, कितने सारे लोग अभी कंपनी चालू कर रहे हैं, आपने देखा रहेगा, आप जाइए सोशल मीडिया पे, लिंक्डइन पे, फेसबुक पे, आपको देखते रहेंगे आप कितने सारे लोगों ने खुद का प्रैक्टिस चालू कर दिया, कितने सारे लोगों ने नए वेंचर चालू कर दिए, फूड के वगैरह कितने सारे बिजनेस चालू कर दिए। ये ऐसा नहीं है कि किसी ने हैप्पीली चालू किया है, कितने सारे लोगों का जॉब गया है, उनको निकाला गया है, करेक्ट। तो दे डोंट हैव अ चॉइस बट टू डू दिस। जब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में जाते हैं तो उनको बोला जाता है जीएसटी रजिस्ट्रेशन के बिना काम नहीं कर सकते, तो अभी उनके लिए ये सब नया रिक्वायरमेंट चालू हो जाएगा, जो जेन्युइन है वही फंसेगा, अगेन उसके लिए डिले हो सकता है। प्लस यहाँ पर फिजिकल वेरिफिकेशन का भी बात कर दिया है, करेक्ट, यानी कि पहले पर्सन को वेरीफाई करना है, डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करना है, एंड प्रीमाइसिस को भी वेरीफाई करना है। तो 3 लेयर का लिटरली वेरिफिकेशन प्रोसेस हम बात कर रहे हैं जीएसटी में। अब ये सब जब चेंजेस आएंगे 94/2020 से, द बेसिक थिंग इज दैट समबडी इज गोइंग टू गेट हर्ट। नाउ हु इज दैट पर्सन गोइंग टू बी, करेक्ट, विल इट एक्चुअली इम्पैक्ट द ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, करेक्ट। आई थिंक ऑल दिस क्वेश्चन विल हैव टू फाइंड आंसर्स इन ओनली 2021, बट मीनवाइल लुकिंग एट द होल ट्रैक रिकॉर्ड, आई थिंक ओनली इट इज द जेन्युइन टैक्स पेयर्स हु आर गोइंग टू गेट अ बिट वरीड अबाउट दिस चेंजेस, बिकॉज नॉन जेन्युइन वाला तो कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा। अगर उसका एक सस्पेंड हो गया, खुद के नाम से सस्पेंड हो गया तो भाई के नाम से निकालेगा, भाई का हो गया तो मॉम के नाम से निकालेगा, मॉम का हो गया तो डैड के नाम से निकालेगा, डैड का सस्पेंड हो गया तो वाइफ से निकालेगा। सो दे आर लीस्ट बॉदर्ड अबाउट ऑल दी चेंजेस।
दे ओनली नो हाउ टू ओवरऑल द सिस्टम. और उनको ये भी पता होता है कि जब कोई रिकवरी का भी नोटिस आएगा, दे डोंट हैव एसेट बेस, तो उनसे कोई रिकवरी भी नहीं होता है. एंड दे आर मोर देन हैप्पी टू एक्चुअली गो इन टू जेल ऑल्सो. सम ऑफ द टैक्स पेयर्स जो फ्रॉडुलेंट पीपल थे हु हैड कम टू विजिट अस इन आवर ऑफिस, 5-5, 6-6 करोड़ का फेक इन्वेस्टिंग का फेक ट्रांजेक्शन टैक्स अमाउंट का कर चुके थे, हमारे पास आए और कहा कि सर 5 साल की जगह 3 साल हो सकता है क्या जेल, कुछ कर सकते हैं क्या. तो हमने कहा कि नहीं भाई, हम ऐसे केस नहीं लेते हैं. एंड दे आर नॉट अनहैप्पी अबाउट द फैक्ट दैट दे वुड बी पुट इन जेल. दे वेर रादर सम ऑफ देम वेर एक्चुअली हैप्पी. उनका कहना था मैं जेल में रहूंगा तो मुझे काफी सारा जो पैसा देना है लोगों का मुझे देना नहीं पड़ेगा, बिकॉज मुझे कौन फोन करेगा अंदर. सो देर आर फ्यू पीपल वो इस तरह के लोग है नॉन जेन्युइन. बट ये नॉन जेन्युइन जो क्रिमिनल टाइप के लोग है जो फेक इन्वॉइसिंग में जो भी रहेंगे, उनके लिए आप जेन्युइन टैक्स पेयर्स के लिए कोई सिचुएशन या चैलेंजिंग सिचुएशन मत क्रिएट करिएगा. अदरवाइज आई थिंक द जेन्युइन टैक्स पेयर्स यू विल पुश देम अवे फ्रॉम द जीएसटी सिस्टम. आपको जीएसटी सिस्टम में ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाना है, उनको पुश अवे नहीं करना है, एंड पर्टिकुलरली जेन्युइन लोगों को लाना है. तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये सब ऑब्जेक्टिव ध्यान में रख के प्रोविजन अमेंड करने चाहिए. अगर कोई ये तरह के प्रोविजन आ रहे हैं लॉ में, उसके एडवांस में क्लैरिटी देनी चाहिए कि काफी सारी चीजें मिसिंग लग रही है. प्लस जैसे हमने कहा कि फैक्शन में ट्विटर पे चलाया जा रहा है, ट्विटर इज नॉट द राइट प्लेटफॉर्म. अगर चलाना है तो सीबीएसई के वैलिड प्लेटफॉर्म पे बाय वे ऑफ सर्कुलर या जीएसटी काउंसिल के वैलिड प्लेटफॉर्म पे बाय फॉर प्रेस नोट क्लैरिफिकेशन कुछ तो करिएगा, नॉट थ्रू दिस काइंड ऑफ मैकेनिज्म. सो आई थिंक दीज वेर द इम्पोर्टेंट पॉइंट विच वी वांटेड टू शेयर और द कंसर्न विच वी वांटेड टू हाईलाइट. So now Aniruddha ji, Ajay ji, the floor is open for Q&A if there are any. Thank you so much. And we can take up the questions from the audience. Yeah, thank you so much. You have very wonderfully covered all the important aspects of this draconian change, I would say. Because once these changes are going to be live for all the industry, we really can't imagine what the situation is going to be. So I'll summarize all the pointers and then we'll ask from your side, what are the suggestions which we can give to the industry and the people from trade who actually are going to be affected from this. We are the professionals, aur hum professionals ka to subah sham din raat kuch hota hi nahi hai. After this corona, work life balance has been gone, only working is there. And if you see, since last 15 or 20 days, we are just getting the files. We don't have time for sleep. We don't have time for the food. We don't have to walk away. So the life, what we are enjoying, we can only the amazing things. Correct. So I'll just summarize the things which we have discussed today. And then we will take the questions from the participants as well. So the first change which we have discussed, that was the time for system-based GST registration, like it has been enhanced from 3 to 7 days. But the issue is that the Aadhaar authentication, client ke paas jaruri nahi ki wo jaake availability rahegi ki wo jaake apna registration karwa le. Aur agar Aadhaar-based registration nahi hai, to uska registration 7 dinon se bhi delay hoke 30 din tak ho jayega. To usse 30 din tak wait karna pad sakta hai. And once department personnel will visit your place, then you can see kya situation ho sakti hai. Because in the VAT era, in the service tax era, there was the physical verification system. Aur tab kya hota tha? Everyone will aware. Then if you see, the more power has been given to the GST authorities ki aapko agar rule 86B aapka comply nahi hua hai, agar aapne ITC jyada le liya hai, so department will instantly cancel your registration. Even if you talk about the rule 21, which we have discussed, the word opportunity of being heard is being deleted. So once it has been deleted, you will not get the opportunity. Aapko mauka hi nahi milega ki aap apne prospective ko bata sake ki kya issue tha. And very genuinely, sir, I have discussed today ki practical issues hai industry mein. Humne agar, if you see, aapne November mein 20% ka criteria diya 36.4 ke liye, then you have reduced this for 10%. Ab 5% aapne kiya hai. And we are not sure whether the 5% will still continue or not. आगे जाके ये और भी रिड्यूस हो सकता है, आगे जाके और बढ़ सकता है. तो ये 5%, फिर आपने बोला कि अगस्त तक आपको क्यूमुलेट करना है इस कोरोना टाइम में. यू आर नॉट लिसनिंग टू द इंडस्ट्री कि इंडस्ट्री को रिकनसाइल करने में कितना इश्यू होगा. सर हमें क्या पता कि सर 105% में कौन कौन से टैक्स पेयर्स को हमने लिया, कौन से विंडर्स को लिया, फिर नेक्स्ट पीरियड में कौन सा रहेगा. तो प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज इंडस्ट्री फेस करती है.
86B की अगर आपने जो आज बात की कि 1% आपको पे करना ही करना है, वेरी राइटली सेड बाय दी प्रीतम सर कि जो स्टार्टअप्स हैं जिन्होंने नया स्टार्ट किया दे डोंट हैव मच मनी, सो इज इट गोइंग टू ब्लॉक योर वर्किंग कैपिटल, यू विल हैव टू टेक द फंड टू पे द टैक्सेस, सो दिस इज द एडिशनल बर्डन फॉर द न्यू एंटरप्रेन्योर, द न्यू बिजनेस इंडस्ट्री जिन्होंने अभी शुरू किया है. और जो जो पहले से भी कर रहे हैं सर, कुछ इंडस्ट्रीज ऐसे भी हैं जहां पे मार्जिन बहुत कम होता है, तो वहां पे आपने ये 1% का बर्डन डाल के बहुत ही बड़ा इश्यू क्रिएट कर दिया है. देन कैंसिलेशन के लिए जो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड नहीं, सर आपने क्या किया कि क्लाइंट को ईमेल पे आपने बोल दिया कि, और आपने एक लेटर दे दिया कि योर जीएसटी रजिस्ट्रेशन इज गोइंग टू कैंसिल, या कैंसिल आपने कर दिया. अब सर प्रैक्टिकल इश्यू क्या होगा, इफ यू सी द सर्विस टैक्स रिजीम और इफ यू सी द एक्साइज ऑफ वैट रिजीम, देयर वाज कॉन्सेप्ट ऑफ नोटिस बीइंग सर्व्ड. सो वी वर कैलकुलेटिंग कि जो सर्व का वर्डिंग है उसको हम प्रॉपर चेक करते थे कि एक्चुअली वो कब क्लासिफाई होना चाहिए, कब से काउंटिंग होना चाहिए द रिस्पेक्टिव पीरियड ऑफ 30 days और 7 days वॉट एवर इट वॉज. बट नाउ सिचुएशन इज नो मोर विद अस. अब जो जीएसटी का सिस्टम है दिस इज गोइंग वन वे. डिपार्टमेंट इज जस्ट इंजॉइंग देयर ओन कल्चर, देयर ओन वे, देयर ओन पावर, दे आर नॉट गोइंग टू हियर यू. आप उन्होंने कुछ भी नोटिस, कुछ भी नया चेंजेस लाने हैं लाइक दी चेंजेस विच वी आर डिस्कसिंग टुडे, इफ डिपार्टमेंट वाज इन द ओपिनियन ऑफ इंडस्ट्री और ट्रेड तो उन्होंने पहले भेजना था, उन्होंने पहले सजेस्ट करना था कि दीज आर द चेंजेस जो कि हम आगे इंप्लीमेंट करेंगे. आपको एक सफिशियंट टाइम देना था सो दैट जो इंडस्ट्री है, जो प्रोफेशनल्स है, वो उन चीजों को समझ सके, प्रिपरेशन कर सके. मैं अपने सेशंस में भी रेगुलरली एक चीज बोलता हूँ जो अभी भी बोलूंगा कि जीएसटी जस्ट लाइक एक छोटा सा बच्चा है जो कि इस दुनिया में अनप्लैंड आ गया है. प्लानिंग थी नहीं पेरेंट्स की, बट स्टिल आ गया है. अभी उसका टाइम हुआ नहीं था और अब उसकी वजह से जितने इश्यूज हो रहे हैं मॉम एंड डैड को, मॉम मतलब जो इंडस्ट्री है और डैड मतलब जो प्रोफेशनल्स हैं, दोनों को ही समझ में नहीं आ रहा करना तो करना क्या है. बट अब बच्चा आ गया है तो बहुत सारे इश्यूज होंगे, और बच्चा है तो वो बोल भी नहीं पा रहा है, तो जो उस बच्चे को जैसा ट्रीट कर रहा है वैसा ही बच्चा करता जा रहा है. सो दिस इज अ प्रैक्टिकल इश्यू विच वी आर एक्चुअली फेसिंग. तो इन दीज सिनेरियोस विच वी हैव डिस्कस्ड टुडे, सो सर आई वांट टू आस्क वन क्वेश्चन. द फर्स्ट वन, व्हाट शुड बी द नेक्स्ट स्टेप फॉर द टैक्स पेयर्स, व्हाट प्रिकॉशन दे शुड टेक विद रिस्पेक्ट टू द कंप्लायंस ऑफ 86B, बिकॉज दिस वन इज द ड्रेकोनियन रूल I must say. So what precaution one should take care of for this 86B? Certainly, जैसा हमने शुरुआत में भी कहा था और rightly अभी अनिरुद्ध जी ने भी हाईलाइट किया कि ये जो प्रोविजन है एक चैलेंजिंग प्रोविजन 86B, what we will recommend to all the taxpayers or all the professionals who are joining today, आपने क्या करना चाहिए, भले रूल गलत है या जो भी है, we can all the time creep about the rule. But as a professional, we have to provide solution to our client. तो आप एक सिंपल स्टेप कर सकते हैं कि जितने भी आपके क्लाइंट हैं उनका लिस्ट बनाइए, बराबर है. ऑन एन एवरेज उसका टर्न ओवर, आपको ये GSTR का आपको पता रहेगा ना, 10 lakh, 20 lakh, 50 lakh है, उसको डालने के लिए बोलिए टीम को आपके, बराबर, बेस्ड ऑन डिसम्बर. ऑटोमेटिकली आपको पता चलेगा कि 50 lakh वाला कौन सा है, 50 lakh के ऊपर वाला. उसके बाद में आप ये चेक कर सकते हैं कि जैसा उसने रिफंड कोई लिया है क्या, डायरेक्टर का टैक्स पेमेंट कितना है, इनकम टैक्स का कितना है, ये सब डेटा कोई तो भी जूनियर टीम मेंबर को आपको बोलना ही पड़ेगा कि आप ये टेबल बना के लिस्ट बनाओ, सो दैट अगर उसमें से कोई टैक्स पेइंग क्लाइंट है जो 100% क्रेडिट के थ्रू पे कर रहा है, तो प्रैक्टिकली यू कैन टेल देम कि भैया ये रूल आपको अफेक्ट करेगा, 1% आपको कैश पे करना पड़ेगा. व्हेन वी डिड दिस एक्सरसाइज, हमने तो उल्टा किया, हमने सिंपली कहा कि 100% हमारे क्लाइंट में कौन है जो 100% क्रेडिट के थ्रू पे कर रहा है. फॉर्चुनेटली हमारे क्लाइंट के सेट में कोई भी नहीं था, तो हमको कोई वरी करने की जरूरत ही नहीं है. मुझे लग रहा है कि आप एज अ प्रोफेशनल ये चेक करिए, अगर आप 100% टैक्स में, आई थिंक वी हैव लॉस्ट कनेक्शन विद नहीं पे कर रहे, डोंट डू हो जाएगा, नेचुरली स्टॉप डूइंग दिस काइंड ऑफ बिजनेस. हमने ये पॉइंट हाईलाइट किया है गवर्नमेंट को कि रादर यू टेलिंग 1 crore taxpayers टू आई वेदर
और उनको ईमेल का यानी कम्युनिकेट आई थिंक दैट शुड एक्चुअली हैपन दैट इज द Ajay ji, please check whether the Pritham sir is still there. I think Pritham sir has left. No, he has just joined. So just a second, I'm allowing you. So I guess please unmute, sir. तो हम कह रहे थे कि जैसा ये हम प्रोविजन के बारे में क्रीप कर सकते हैं, बट फिर भी एज अ टैक्स प्रोफेशनल वी हैव टू प्रोवाइड सॉल्यूशन टू द क्लाइंट. तो ये जो टेबल वगैरह ये कर क्या सॉल्यूशन प्रोवाइड क्लाइंट को. सेकंड इंपॉर्टेंट चीज मुझे लग रहा है कि कहीं जीएसटी काउंसिल हो सकता है के जो लेवल पे कोई टैक्स अथॉरिटी हमको कहे कि प्रीतम आप जाके टीम 11 बनाओ कौन सा आप जाके टीम बनाओ. सर आई थिंक मैं जीएसटी आर 1 और 3 भी फाइल करता हूँ. तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि टैक्स I'm not saying ki commissioner. Sir, there is some issue with your network. Hello. बंद कर देता हूँ मैं. Yes sir, yes sir. I think it will be better. निको बंद कर. अभी आ रहा है आवाज क्या नहीं? Yes sir, it is better now. Perfect, perfect, superb. तो हम वही कह रहे हैं कि कहीं ना मुझे लग रहा है कि the authorities need to appreciate the fact that taxpayers are facing severe challenges after GST. They need to हमने तो ये recommend करेंगे कि they need to sit with the taxpayer. At least sample base as a feedback survey. 3.5 years के बाद तो peers के GSTR 1 में, 3B में, 9 में, 9C में, ITC 04 में, e-invoicing में. अभी मैं आपको e-invoicing का example देता हूँ. E-invoicing applicable है 1 January 2021 से. नए रूल के चेंजेस applicable है 1 January 2021 से. प्लस QRMP स्कीम applicable है 1 January 2021 में. 9-9C का ड्यू डेट है 18-19 का 31 December. उसके बाद 19-20 का भी 31 December. यानी कि ये रियली पॉसिबल है क्या? यानी कि टैक्सपेयर थोड़ी रजनीकांत है ये सब चेंज एक साथ कर पाए. प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल फॉर देम. कहीं ये रियलिटी टेस्ट करना चाहिए, अंडरस्टैंड करना चाहिए कि टैक्सपेयर के ऊपर कितना बर्डन डाला जा रहा है एंड देन राइटली डिसाइड करना चाहिए कि ड्यू डेट. हेलो तिवारी जी आवाज आ रहा है? यस सर, यू आर ऑडिबल सर. हेलो हेलो Yes, I guess again there is some network issue. So rightly it was as suggested by Pritham sir and as we have discussed we need to sit with our client. हमें client के साथ बैठ के proper हमें working करनी पड़ेगी और जो हमें changes हैं किस client के लिए applicable हैं उसके लिए proper जो हमारा backup है वो ready करना पड़ेगा. So that once these provisions will be on flow, these provisions will be applicable or enforced, we would be able to comply with all these new things. Later, there was a situation where some of the professionals were like, ki theek hai, jo data aaya hai, bas hame return hi to file karni hai. They were just putting the data into the system and just filing. They were not looking at the working, that what is the basis behind this working, how we have filed and all. So they were not looking at the legal provisions and the working on the supporting. So this is not that case as of now. Ab situation change ho gayi hai. GST law, jaisa Pritham sir ne bataya,
कि एक लॉ होता है जो कि कॉम्प्लेक्स बनता है और धीरे धीरे उसे हम लिबरल करते जाते हैं, जो कि प्रैक्टिकल इश्यूज होते हैं उनको कंसिडर करते जाते हैं. पर जीएसटी लॉ इज लाइक कि पहले ही बहुत कॉम्प्लेक्स था और हम उसे और ज्यादा कॉम्प्लेक्स बनाते जा रहे हैं इंस्टेड ऑफ मेकिंग इजियर. सो हमें क्लाइंट के साथ जो उसकी वर्किंग है, जो सपोर्टिंग्स है, अनटिल अनलेस वी विल नॉट गेट द प्रॉपर सपोर्टिंग और एडिक्वेट डॉक्यूमेंटेशन, वी शुड नॉट फाइल द रिटर्न बिकॉज द ओनस इज ऑन यू माई डियर फ्रेंड्स. अगर आपने रिटर्न्स को फाइल किया है बिना उसको चेक किए, सो अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबिलिटी सर आपकी आने वाली है, बिकॉज लास्ट में सर क्लाइंट यही बोलते हैं कि हमारे सीए साहब ही जाने, हमें नहीं पता. तो सीए साहब जब आप रिटर्न्स को फाइल कर रहे हैं तो आपको प्रॉपर केयर करना चाहिए. देन आपको सर इज देयर आई थिंक जी नितम सर आर यू देयर नाउ? प्रीतम सर कैन यू हियर अस? आई थिंक अगेन दिस नेटवर्क इश्यू हैज कम अप. ओके सो अजय जी यू कैन चेक सम ऑफ द पार्टिसिपेंट्स हैज रेज हैंड. तो जिन्होंने भी हैंड रेज किया था सबको हम अभी अलाउ करेंगे. यू कैन डिस्कस योर क्वेश्चन और किसी का और भी पॉइंट है इफ यू वांट टू गिव एनी सजेशन एज वेल आप हमें दे सकते हैं. सर किसी ने पीछे हैंड रेज किया था प्लीज डू इट अगेन. हम आपको अनम्यूट करते हैं. विल नोट योर क्वेरी. हरप्रीत जी आपका भी कुछ इश्यू था. यस प्रीतम सर इज हियर नाउ आई थिंक. प्लीज अनम्यूट. प्लीज अनम्यूट सर. म्यूट कर दिया. थैंक यू सर. अपोलॉजीज मुझे लग रहा है कोई ना कोई चैलेंजेस आ रहे हैं बट फॉर्चुनेटली एटलीस्ट सेशन तो अच्छा कवर हुआ है पूरा और बाद में चैलेंजेस. थैंक्स सर. दैट इज द बेस्ट पार्ट. दिस इज जीएसटी सेशन सो नो इशू ऑन द टेक्निकल ग्लिचेस. सर्टेनली. और वो होता है ना कि जीएसटीआर 996 परफेक्टली पूरा फाइल कर दिया सिर्फ अपलोड के वक्त ही प्रॉब्लम होता है लास्ट दो मिनट में. अपना इंडिया का कोई प्रॉब्लम ही मुझे लगता है. अपना चंद्रयान परफेक्टली जाता है दो मिनट में लैंड होना रुक जाता है उसका. जीएसटी अपलोड करते दो मिनट में रुक जाता है. वैसे सेशन परफेक्टली बराबर रहा यानी कि कोई ग्लिचेस आए नहीं लास्ट के दो मिनट में. मुझे लगता है कोई ना कोई चैलेंजेस आ जाता है. टेक्निकल ग्लिचेस रिचुअल इन दिस जीएसटी रिजीम सर. इसके बिना कुछ कंप्लीट नहीं हो सकता कोई. वेरी ट्रू. कहीं ना माय सेकंड क्वेश्चन 3 साल बाद कहीं ना कहीं एक जो बेसिक प्रिंसिपल है कि जीएसटी में अगर हम कह सकते हैं कि ऑपरेशन इज सक्सेसफुल बट पेशेंट इज डेड एज सिंपल एज दैट. बिकॉज आज अगर हम पूछेंगे 3.5 साल बाद लोगों का हाउ इज द जोश. आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल विल से हाय सर. करेक्ट. बिकॉज ऑफ लुकिंग एट द चेंजेस एंड आई थिंक देर आर फ्यू इंटरेस्टिंग क्वेश्चन विच पीपल हैव बीन आस्किंग. जैसा हरदीप जी ने कहा है पूछा है कि ये वायलेशन होगा कि नहीं नेचुरल जस्टिस का जो अपना अपॉर्चुनिटी ऑफ बींग हर्ड नहीं दिया जा रहा है. तो सर्टनली हरदीप जी when these provisions would be challenged and I think these provisions would be challenged by some genuine taxpayer jinka kabhi na kabhi suspend ho jayega. Because kya hone wala hai pehli baat agar main basic kahunga ki GST act mein kahin par bhi likha nahi gaya hai because who can take actions is only proper officer. Abhi twitter pe government khud keh raha hai ki AI machine learning and tool decision lenge to suspend or not. To law mein kahan par likha gaya hai ki tool can take decisions based on data. कौन ले सकता है डिसीजन? प्रॉपर ऑफिसर. अगेन प्रॉपर ऑफिसर अगर आप उसको बताएंगे सस्पेंड करना है तो ही विल ओनली सस्पेंड. ही इज नॉट डिसाइडिंग ऑन हिज ओन. तो ये सब यानी कि लॉ में आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग के प्रोविजन इंट्रोड्यूस किए है क्या? एडिशनली अगर आप ग्लोबली देखेंगे तो AI ML जिस भी कंट्री में इंट्रोड्यूस होता है या कहीं पर भी होता है कि एक बेसिक टेस्ट किया जाता है जिसको हम बायस कहते हैं. जैसा ह्यूमंस में बायस होता है जो केस स्टडी आप मशीन लर्निंग को दे रहे हो AI को दे रहे हो वहां पर भी बायस बिल्ड हो सकता है. पर्टिकुलर कम्युनिटी के अगेंस्ट पर्टिकुलर सेट ऑफ पीपल के अगेंस्ट हो सकता है. पुणे में दो रीजन है एक जगह के कैंसिलेशन हो रहे सिमिलर पैटर्न में दूसरे जगह पर सेम HSN का डिफरेंस है कैंसिलेशन नहीं हो रहे. तो ये बायस टेस्ट वगैरह किए गए क्या वो टूल पे वगैरह वो उसका कोई क्लैरिटी दिया नहीं है. तो ये सब गवर्नमेंट के अथॉरिटीज को भी चेक करने चाहिए कहीं ना कहीं ये पॉइंट्स वो आई थिंक राइट नाउ हैज नॉट बीन डन.
बट सर्टनली अगर कोई हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चेक ये प्रोविजंस को चैलेंज करेगा, आई थिंक दिस प्रोविजंस वुड बी स्टक डाउन बाय द हायर कोर्ट्स. Sir, my question or concern in addition to that, what you have said and all have raised regarding the constitutional validity of these provisions, certain other provisions like 86B, Rule 86A and B also has been challenged. Correct. Sorry, 86A specifically challenged in Gujarat High Court. Correct. 171 ka validity pe abhi January 2021 mein Delhi High Court mein petition has been, a batch of petition has been tagged. So, wo bhi chal raha hai parallelly. तो उसके अलावा 36(4) का भी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी गुजरात हाई कोर्ट में चैलेंज है और वी होप कि अभी जो अमेंडमेंट्स आया इन लाइक नेक्स्ट वन और टू मंथ्स जैसे ही कॉज ऑफ एक्शन किसी जेन्युइन टैक्सपेयर का ट्रिगर होता है तो इट विल आल्सो गो टू द हाई कोर्ट फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल टेस्ट. सर माय फंडामेंटल क्वेश्चन इज ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द ऑडियंस एंड इंडस्ट्री, इस ट्रांजिशनल फेज में जब तक वो पिटीशन बेसिकली डिस्पोज होता है या इन अबेयंस है बेसिकली ड्यू टू सर्टेन रीजन, क्योंकि एक फंडामेंटल क्वेश्चन ऑफ लॉ उसमें इन्वॉल्व हो जाता है, तो ये कोर्ट के लिए भी वो टाइम टेकिंग एक्सरसाइज है और पूरा इंडस्ट्री का सबमिशन वो कंपाइल करके और उसके बाद उसको डिस्पोजल करते हैं तो इट टेक टाइम्स. तो ऑलमोस्ट एक या दो साल इसमें एक्सपेक्ट करते हैं कि एटलीस्ट एक फाइनल डिस्पोजल तक आने में किसी भी स्टेज पर लगेगा. तो उस ट्रांजिशनल फेज में सर एसएससी और कंसल्टेंट को क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए बेसिकली, कि राइट भी वेव ना हो जाए बेसिकली किसी पर्टिकुलर जेन्युइन एसएससी का बिकॉज ऑफ कंप्लायंस, और फियर ऑफ मिसिंग आउट भी ना उसमें कहीं ना कहीं रह जाएगी, मेरा पिटीशन तो एटलीस्ट कोर्ट में फाइल नहीं हुआ और मैं इस पूरी की पूरी पिक्चर से बाहर चला गया. तो इन सब चीजों को कैसे एक तरह से टैप करके चले कंसल्टेंट एज वेल एज टैक्सपेयर्स. एज अजय जी राइटली मेंशन, फियर ऑफ मिसिंग आउट, फोमो जिसको हम कहते हैं, सोशल मीडिया के टाइम में तो बहुत ज्यादा उसका वरी आता है हम सबको. सो जीएसटी लॉ में प्रोविजन अनजस्ट है और जेन्युइन प्रोविजन टैक्सपेयर के अगेंस्ट काफी सारे प्रोविजन है, लेकिन इनके बारे में हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जब तक जाएगा रीडिंग्स उसके मुझे लगता है कम से कम 3-5 साल 10 साल लगेंगे. करेक्ट. सो जेन्युइन टैक्सपेयर्स ड्यूरिंग दिस कोर्स ऑफ टाइम मुझे लगता है दे कैनॉट मिस आउट ऑन दिस प्रोविजन, दे नीड टू कम्प्लाई विद द प्रोविजन. बिकॉज कहीं ना कहीं क्या होता है इतना टाइम जेन्युइन टैक्सपेयर के पास है भी नहीं कि पहले नॉन कम्प्लायंस करे फिर हाईकोर्ट में जाके उसका रिलीफ लाए. अगर आप देखेंगे प्रैक्टिकली जब भी हम कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं, अगर हमारे पास कोई टैक्सपेयर है जिसका 10 करोड़ का टर्नओवर है उसका 1.8 करोड़ का टैक्स लाइबिलिटी आता है तो उसका 1% कितना आएगा टैक्स पेमेंट कैश में. करेक्ट. 1.8 करोड़ आउटपुट लाइबिलिटी तो 1.8 लाख एनुअली यानी 15,000 पर मंथ बराबर है. तो हम क्या कहेंगे वो टैक्सपेयर को, भैया डोंट डू नॉन कम्प्लायंस. करेक्ट. डू कम्प्लायंस 15,000 पर मंथ. अदरवाइज जब आपको रिट पिटीशन डालना है हाईकोर्ट में 3-5 लाख रुपये तो आपको कॉस्ट हो ही जाएगा, प्लस पता नहीं कब आएगा, प्लस यू नेवर नो कभी कभी हाईकोर्ट किस तरह से कोई प्रोविजंस को इंटरप्रिट करता है. सुप्रीम कोर्ट भी, आप सबको एक्साइज का टाइम का जजमेंट पता है, फियट का जजमेंट, जहां पर कभी भी एक सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के पहले कोई जजमेंट नहीं था जहां पर कहा था कि कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग पे आपको ड्यूटी भरना है. एवरीबडी वॉज मोर देन सर्टन कि नहीं नहीं मैन्युफैक्चरिंग ड्यूटी भरना ही नहीं है मुझे बिकॉज लॉस में बेच रहा हूँ. लेकिन वहां पर क्या कहा गया कि एडिशनल कंसिडरेशन है पेनिट्रेशन इन द मार्केट. देन द गवर्नमेंट अमेंडेड द रूल्स. करेक्ट. वैल्यूएशन रूल को अमेंड किया गया है एंड करेक्ट किया गया वो जजमेंट को इनडायरेक्टली. करेक्ट. तो इस तरह का अपोजिट भी कभी कभी जजमेंट जा सकता है. सो वी कैनॉट बी वेरी मच सर्टन दैट इन द हायर कोर्ट वी आर गोइंग टू गेट अ जस्टिस. आई एम नॉट पुटिंग अ ब्लेम ऑन द हायर कोर्ट्स ऑल्सो. इट इज पॉसिबल दैट वी आर गोइंग टू गेट जस्टिस बट वी कैनॉट वेट फॉर 3, 5, 7, 10 years. करेक्ट. तो हो सकता है कि रिट पिटीशन मैंने फाइल किया और मेरा सन या डॉटर 25 साल बाद अपियर कर रहा है वो केस के लिए. इतना टाइम आई डोंट थिंक सो वी हैव. बेटर टू कम्प्लाई. इसके लिए स्टेप्स जो है वी कैन ऑलवेज गिव कंस्ट्रक्टिव फीडबैक. हम जो भी एसोसिएशन के पार्ट है उसके थ्रू कंस्ट्रक्टिव फीडबैक राइट प्लेटफॉर्म पे राइट वर्डिंग्स में. बहुत बार हमने देखा है कुछ टैक्स प्रोफेशनल बहुत एग्रेसिवली पुट करते हैं. वी नीड टू अंडरस्टैंड सी जीएसटी अथॉरिटीज बी दे आर ऑल्सो फॉर देम ऑल्सो. ये ऐसा नहीं है कि जीएसटी लॉ उन्होंने पहले इंप्लीमेंट किया था अभी ये हो रहा है. उनके लिए भी फर्स्ट टाइम है कहीं ना कहीं. एंड मुझे लगता है कि जीएसटी काउंसिल को भी ये रियलाइज हो रहा है अभी इट इज ईजी टू रिप्लेस अ टैक्स but it is actually very difficult to create a new tax system. बराबर है. इसके लिए 3.5 साल का आप ट्रैक रिकॉर्ड देखिएगा. टैक्स सिस्टम में टैक्स रिटर्न आते हैं, डिसिप्लिन आता है, वो अभी भी सेटअप ही नहीं हो पा रहा है. तो टैक्स तो आप ओवरनाइट अबोलिश कर सकते हैं, नया टैक्स ला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. टैक्स सिस्टम और वो यहाँ पर मुझे लग रहा है 70 साल के जो पुराने टैक्स सिस्टम है उनको जब हमने डिसमेंटल किया without having a right understanding of future tax system, I think somewhere the tax authorities also paying a price for that and also the genuine taxpayers.
Right, very right. Now I will request Aditi Pandey. Aditi Pandey, do you have any question? Aditi Pandey, I think you have posted on query. You want to ask? Okay, Pankaj ji, go ahead. You can ask your question. Good evening, sir. My question is, I am a very small scale factory owner. Mm-hmm. My turnover is around 90 lakhs, 95 lakhs every year. So I have been filing GST or 9 regularly, 17, 18, 18, 19, as well as 19, 20 also I have filed. Okay. Current okay. 19, 20, I have filed that also. Mm-hmm. And after filing, though I am not applicable under GST or 9C because of less turnover than 2 crores. But still after filing my GST or 9 annual return, it gets prompted. GST or 9C reconciliation statement, it gets prompted. Correct. So do I need to file it or is it just automatically it is, not is it any concern for me? No, you don't have to be concerned about it. Ye GSTN ne kafi jagah par is tarah ke kuch मुझे लगता है कि wrong notifications activate किए हैं. You have to ignore those notifications. Even these days, और अभी आपके जैसे जो concerned taxpayer रहेगा ना, genuine taxpayer रहेगा, he will get bothered about these kind of incorrect notifications. तो हम क्या कहते हैं ऐसे situation में, वो जो स्क्रीनशॉट है उसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, वो जो आपका नोटिफिकेशन आ रहा है, एंड जीएसटीएन के जो सेल्फ हेल्प डेस्क है या जो आपका ज्यूरिडिक्शनल ऑफिसर है उनको ईमेल कर दीजिएगा कि भैया मेरा ये टर्नओवर है, मेरा अंडरस्टैंडिंग है मुझे एप्लीकेबल नहीं है, फिर भी ये दे रहा है पॉपअप, तो दिस इज फॉर योर इन्फॉर्मेशन, वी आर नॉट गोइंग टू फाइल एनी 9C व्हाटएवर, फुल स्टॉप, इतना मेल लिख दीजिएगा. दे आर नॉट गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू यू, डोंट वरी, नेवर एवर यू विल गेट एनी रिस्पॉन्स व्हाटएवर, बट एट द एंड ऑफ द डे आपके माइंड से तो वो चला गया ना अभी, भैया कोई 3 साल 5 साल बाद कोई बोलेगा कि आपने क्यों नहीं किया, तो देखो मैंने तो पूछा था, करेक्ट, नहीं तो उस टाइम पे आपको बोलेंगे बैलेंस शीट लाइए, डॉक्यूमेंट लाइए, प्रूव करिए आपका सही में 5 करोड़ से कम है, 9C एप्लीकेबल नहीं है, ऑल दोस थिंग्स को आप एडवांस में ही आप रिप्लाई करके रखिएगा. तो किसी भी टैक्सपेयर को जब भी इस तरह के कोई नोटिफिकेशन आते हैं, जैसे कि आपको मैं इनवॉइसिंग का बात करता हूँ, कोई टैक्सपेयर है जिनका 15 करोड़ का टर्नओवर है, उनको भी इनवॉइसिंग एनेबल कर दिया है, यानी मुझे लग रहा है गवर्नमेंट बोल रहा है कि भैया तेरा 15 करोड़ का टर्नओवर है, तू अभी से 100 करोड़ का टारगेट दे दिया है तुझे, तू बना 100 करोड़ का टर्नओवर, यानी मुझे लग रहा है एक तो पॉजिटिव थिंग है कि गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टिंग दैट पर्सन टू क्रॉस 100 करोड़, विच इज अ गुड थिंग, बट आई थिंक अगेन लॉ वाइज तो आपने बोल के रखा है कि 100 करोड़ के नीचे वालों का एप्लीकेबल नहीं है. तो यहाँ पर हमने उनको वही कहा कि आपको एनेबल कर दिया है ना, ईमेल लिखिएगा कि भैया मेरा 15 करोड़ का टर्नओवर है, मुझे एप्लीकेबल नहीं है, प्लीज डू द नीड फुल आउट, प्लीज टेक केयर ऑफ दिस एस्पेक्ट, दैट्स इट. तो आप ईमेल करके छोड़ दीजिएगा यहाँ पर, डोंट वरी, डोंट गेट बॉदर्ड. And the second question regarding similar is कि 18-19 का जो मेरा final GST annual return है, उसमें liability it was showing for only rupees 7 रुपए only. So do I need to pay that or it has to be ignored कि 7 रुपए के कुछ बनता तो है नहीं, pay करे ना करे, 7 rupees is a very small amount. Pay कर दीजिए, don't think twice. Pay कर दीजिए. ऐसा बोलते ना, बाकी जो रहेगा बड़ा कोई टैक्स इवेडर रहेगा उसके लिए 7 खून माफ रहेंगे, जो छोटा स्मॉल टैक्स पेयर रहेगा उसके लिए 7 रुपए भी माफ नहीं होंगे सर. ओके, थैंक यू. आशीष जी, यू हैव एनी क्वेश्चन? आशीष मेघलानी जी, सहारनपुर. आशीष मेघलानी जी, yes, please raise your concern. Ajay ji, you can walk through on the chat box. If any question is unanswered, you can take one. Okay. Ashish ji, आपको unmute कर दिया है, आप अपना question पूछ सकते हैं. ये आवाज आ रही है? Yes, yes. और मैं ये कहूँगा सब taxpayers के लिए ना. अच्छा ठीक है, अभी आशीष जी का पहले क्वेश्चन लेते हैं, फिर शेयर करते हैं पॉइंट्स. गुड इवनिंग सर. या गुड इवनिंग आशीष जी, बताइए. सर मेरा कंसर्न है रूल 86B के रिगार्डिंग. सर जैसे किसी मंथ किसी टैक्सपेयर की टर्नओवर 50 लाख से क्रॉस करती है,
तो वो 1% जो कैश लेजर से पे कर देगा. बराबर. तो सर अगर नेक्स्ट मंथ उसकी जो लिमिट है वो क्रॉस नहीं करती है तो वो एलिजिबल दोबारा हो जाएगा, मतलब थ्रेशोल्ड लिमिट जो क्रॉस नहीं कर रही है उसकी. अभी यहाँ पर जो प्रोविजन है जिस तरह से वर्डेड है, इट टॉक्स अबाउट पर मंथ, यानी कि वो हिसाब से एक बार 86 यानी उस मंथ के लिए मंथ वाइज है भाई, हमने जैसे हाईलाइट किया ना मंथ वाइज आपको प्रैक्टिकल देखना है. तो एक बार 50 लाख क्रॉस हो गया तो उसी मंथ में देखना है. नेक्स्ट मंथ 10 लाख रुपए आ गया तो हो सकता है कि ये प्रोविजन अप्लीकेबल ना हो. लेकिन ये जो पॉइंट है जैसा आशीष जी आपने हाईलाइट किया है, वी हैव ऑल्सो हाईलाइटेड दिस टू द गवर्नमेंट सेइंग दैट दिस प्रोविजन कैन बी अल्टरनेटिवली इंटरप्रिटेड. यहाँ पर आप क्यूमुलेटिव की भी बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वंस ट्रिगर हो गया तो एवरी मंथ के लिए ट्रिगर होगा क्या नहीं उसके ऊपर भी क्लैरिटी दीजिएगा. एंड वी आर एक्सपेक्टिंग बाय वे ऑफ सर्टेन एग्जांपल दिस काइंड ऑफ सीनियर टू बी क्लैरिफाइड. ओके फाइन. आदिति पांडे का सर एक क्वेश्चन है. शी इज आस्किंग कि आफ्टर द पीरियड ऑफ सस्पेंशन इफ टैक्स पेयर इज अज्यूम्ड एज ओके और लाइक compliant with law, then can be backdated invoice be generated for the period during which suspension was active. Acha, Aditi ji. Adding to this, what about the input tax credit? If you got any material purchase, so what about the input tax credit? Whether that would be allowed or not? वो तो अलग ही बात है ना कि एक दो जो चीजें हैं जब suspension रहेगा तो वहां पर जो भी taxpayer है वो within 30 days वहां पर time limit में आपको revised invoice issue करने हैं. आपको backdated नहीं revised invoices issue करने हैं. एज पर जैसा आपने देखा रहेगा सेक्शन 40 में फर्स्ट रिटर्न के बारे में एक बात है एंड सेक्शन 31 सब क्लास 3A में भी रेफरेंस है रिवाइज इनवॉइसेस का. तो आपको क्या करना पड़ेगा आदिति जी, लिख लीजिएगा रूल 21A सब क्लास 5 में इसके बारे में स्पेसिफिकली लिखा है. जब इस तरह का सिचुएशन आता है सब क्लास 5 में लिखा है कि आपको रिवाइज इनवॉइसेस इशू करने अलॉन्ग विद GST. सो दैट इज पॉसिबल. बट इसलिए वही प्रॉब्लम क्या होने वाला है कि अगर आपने विद इन टाइम सब ये करना चाहिए यानी कि क्विकली यानी कि आपको एकदम हाइपर एक्टिव होना पड़ेगा जब किसी का सस्पेंड हो गया विद इन 30 डेज यू हैव टू. वो जैसा वो देखा रहेगा अनिल कपूर का शो था 24 आवर्स, वैसे आपको 30 डेज का टाइम लिमिट है. आपका टाइम शुरू होता है अब तो विद इन 30 डेज आपको सब अलाइन करके रिवाइज इनवॉइसेस वगैरह सब इशू करने पड़ेंगे. सो एडवोकेट शिवशंकर जी इज आल्सो या शिवशंकर रेजिंग हिज हैंड फॉर सम क्वेश्चंस. प्लीज गो अहेड. हाय सर, गुड इवनिंग. हाय शिवशंकर जी, बताइए. गुड इवनिंग सर. जैसा कि मेरे क्लाइंट का वो अक्टूबर रिटर्न फाइल्ड है बट उस कारण बस नवंबर की रिटर्न फाइल करने में 3B थोड़ा सा लेट हुआ 2-3 दिन. तो डिपार्टमेंट ने उसके लिए सर लेट फी चार्ज कर दिया है. तो लेट फी कंसर्न मेरा ये है कि लेट फी जो है वो नेक्स्ट मंथ में कैरी फॉरवर्ड होगी, वो लेट फी पेमेंट होगी लेकिन होगी या सर इसी मंथ में वो कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं. जहां तक जो सिस्टम हमने देखा है शायद इमीडिएटली आपको पे करना पड़ेगा इसी मंथ में. हाँ, इसी मंथ में करना पड़ेगा. लेट फी का तो अलग ही एक सिचुएशन है. कितने कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये भी थोड़ा अनजस्ट प्रोविजन गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस कर दिया है. आप देखेंगे जो लोग रिटर्न टाइमली फाइल कर रहे हैं उनको लेट फी कंपल्सरी है पे करना. सो दे आर फाइलिंग आफ्टर पेइंग लेट फी. और जो नहीं फाइल करते उनके लिए कोई ना कोई दिवाली हैम्पर के जैसा, क्रिसमस गिफ्ट के जैसा, ईद के जैसा एक हैम्पर लाया जाता है कि आपके लिए लेट फी माफ. अभी ट्विटर पे ट्रेंड चलता है लेट फी माफ करो. बट कहीं ना कहीं क्या हो जाता है फिर जिसने जेन्युइनली भर दिया है, जेन्युइन लोग है, 5-5, 10-10 हज़ार भर दिया है, छोटा टैक्स पेयर है, टोटल टर्नओवर एक जन का 8 लाख रुपए टर्नओवर है, उसने GST रजिस्ट्रेशन लिया है. क्यों लिया है? बिकॉज B2B सप्लायर है, कंपनी परचेस ही नहीं करता. उसके लिए 8-10 हज़ार उसका प्रॉफिट ही है 50-60 हज़ार साल का. उसके लिए 8-10 हज़ार बड़ा अमाउंट वो पे उसने पे कर दिया 8-10 हज़ार लेट फी. लेकिन उसके जो रिलेटिव है जिन्होंने पे नहीं फाइल किया था उनके लिए वेवर आ गया था. तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा अनजस्ट लगता है कि आप देखिए ना कि किस तरह का हम लॉ बना रहे हैं कि जहां पर जेन्युइन वाला जो है उसको रिफंड नहीं देंगे अभी लेट फी का. भाई भर दिया तो गया, एक बार वो बोलते ना गंगा जल अर्पण यानी कि गया तो गया पैसा. दैट इज अगेन इनकरेक्ट. अगर समबडी हैज पेड लेट फी, इफ यू आर ब्रिंगिंग अ वेवर फी, ब्रिंग इट फॉर एवरीबडी एटलीस्ट फॉर लेट फी. Correct. Otherwise, what you are doing, you are bringing VCA scheme, voluntary compliance service tax में exactly 5 साल बाद आप बोल रहे हो SVL direct scheme ला रहे हो, direct tax में कोई scheme ला रहे हो. यानी कि there are scheme for people who are not paying taxes, there are scheme for people who are late filing. Correct. But at the same time, the people who are genuinely filing and who are genuinely paying the taxes, उनके लिए ही आप additional challenges create कर रहे हो. So ये कहीं ना कहीं ये बहुत major macro level का मुझे लगता है पॉलिसी लेवल का कहीं करेक्शन करने की बहुत जरूरत है.
जो राइट वे से अगर हम सब टैक्स पेयर्स टैक्स प्रोफेशनल राइट वे से इसको हाईलाइट करें तो पॉसिबल है कोई सॉल्यूशन निकलेगा. कैन वी इनवोक आर्टिकल 14 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया व्हिच टॉक्स अबाउट द इक्वालिटी इन दिस केस. 110% कहीं ना कहीं ये सर्टनली आर्टिकल 14 हो सकता है, 19(1)(f) हो सकता है, इनको सर्टनली इन्वोक किया जाएगा आते कुछ दिनों में. लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रहा है यहाँ पर, मैं ये भी कहूँगा कि सी देर वॉज अ टाइम इन आर कंट्री वेन देर वेर सम लेजेंड्स, लीगल लेजेंड्स हु वेर अलाइव, फॉर एग्जाम्पल नानी पालकीवाला जी. अगर उनके टाइम में अगर ये प्रोविजन आता ना तो दूसरे दिन हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में ही वुड हैव फाइल्ड अ रिट पिटीशन इधर अंडर 226 और 32 फॉर द बेनिफिट ऑफ द टैक्स पेयर्स लिटरली. बट राइट नाउ आई थिंक देर इज अ देर आर दिस काइंड ऑफ लेजेंड्स हु आर टेकिंग कॉजेस ऑफ द टैक्स पेयर्स आर मिसिंग. वॉट पीपल आर डूइंग दे आर टेकिंग केसेस ऑफ द टैक्स पेयर्स, पीपल आर नॉट फाइटिंग फॉर कॉजेस. कॉजेस के लिए आपको फ्री में फाइट करना पड़ता है ना, तो कितने लोग है जो आज स्टैंड करेंगे एंड फाइट करेंगे. पीपल आर ओनली टेकिंग केसेस एंड फाइलिंग रिट पिटीशन इन द हाई कोर्ट. कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये कोई अच्छे जो लॉयर्स है, टीम ऑफ लॉयर्स है, दे नीड टू स्टैंड अप फॉर जेन्युइन टैक्स पेयर्स कॉज. करेक्ट, दे मे फाइल, देर आर सो मेनी वेज थ्रू विच दे कैन फाइल रिट पिटीशन. करेक्ट, फॉर सो अगेंस्ट सो मेनी प्रोविजंस. बट कहीं ना कहीं मिसिंग लगता है. पीपल आर ओनली हैप्पी बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे इफ एनीबडी इज गोइंग टू गेट मनी ही विल ओनली फाइल देन. अदरवाइज जेन्युइन टैक्स पेयर्स तो कभी जाते नहीं कोर्ट में. अगर आपको एक दो हाई कोर्ट का मुझे केस का नाम नहीं याद आ रहा है, वहां पर एक जन ने टैक्स प्रोफेशनल ने फाइल किया था केस, तो उसको कहा गया भाई तू क्यों फाइल कर रहा है, वो टैक्स पेयर ने फाइल करना चाहिए. तो जो जेन्युइनली जा रहा है उसका भी केस नहीं सुना जाता है, बिकॉज उसको कहा गया कि तू तो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, यू आर थर्ड पार्टी, व्हाई यू आर फाइलिंग, तो उसको रिजेक्ट कर दिया उसका रिट पिटीशन. एंड जो टैक्स पेयर, हाँ, तो जो जेन्युइन टैक्स पेयर है वो क्यों आएगा, उसके पास इतना टाइम है क्या, पैसा है क्या, कौन उसके लिए फाइट करने वाला है. रिट पिटीशन का कॉस्ट कितना है, 2-5-10-20 lakh rupees कॉस्ट आ सकता है. इट इज नॉट इजी ऑल्सो, प्लस द प्रोसेस. आई डोंट थिंक सो जेन्युइन टैक्स पेयर कैन अफोर्ड टू गो टू हाई कोर्ट लिटरली इन टूडेज टाइम. Correct. Thank you so much. Yeah. So Ajay ji, do we have any other questions? Ajay ji, go ahead. Should we go for the conclusion? Oh, Hardeep has just mentioned something like a very lengthy form of question. I'll read it. Come alive. Hardeep ji. I'll read it quickly if any question is there or is clarifying. Hello. Something. As per section 62. Subsection 2, where the registered person furnishes a valid return within 30 days of the service of assessment order. Under subsection 1, the said assessment order shall be deemed to have been withdrawn, but the liability for the payment of interest under section 1 of 50 or payment of late fees under section 2. But what will be the fate of best judgment assessment if return filed after 30 days? Can proper officer still proceed for recovery under section 78 and 9? Will the only remedy to appeal under section 107, or whether the order be quashed if written file and issue resolved? Actually, ये सब challenges आ रहे हैं. जहाँ पर best judgment एक बार file हो जाता है ना, तो वहाँ पर आपके पास जो अभी हमारा जो reading है, understanding है, that you have to only go by way of the appeal remedy ही जा सकते हो आप. एक बार चाहिए तो हरजीत जी separately बात कर लेंगे, थोड़ा detail facts समझते हैं. लेकिन जो हमको जो whatever query आपने पूछा है, उसके हिसाब से लग रहा है कि only appeal right now, appeal ही only remedy है. बिकॉज एक बार जजमेंट उसने ले लिया, लॉ में आगे ने 30 डेज का लिमिट, ये बहुत ही कम टाइम लिमिट दिया है. कि कितने टैक्स पेयर है जो कोरोना की वजह से, मुझे पता है ना कि बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन में थे, उनके डायरेक्टर को निकाल दिया है, सीएफओ को निकाल दिया है, एक अकाउंटेंट है, कैसा वो 30 दिन में डिसीजन लेगा. तो उसका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट करके उसका टैक्स भी ड्यूटी निकाल दिया, वो 30 दिन में कोई कंसल्टेंट ढूंढते ढूंढते हमारे पास खुद भी 2-3 महीने बाद आया था. तो फिर अपील के, अपील का भी टाइम लिमिट चला जाएगा. ये कुछ चैलेंजिंग, बहुत ही कम टाइम लिमिट दिया है, जेन्युइन टैक्स पेयर के लिए बहुत चैलेंजिंग है. एंड लॉ में क्या होता है, आप हाईकोर्ट या कहीं पर भी जाते हो ना, वहां पर क्या कहता है कि टाइम लाइन जो दिया है ना, ड्यू डेट, वो सैक्रोसेंट है. वो कहते हैं इट्स अ डिसीजन ऑफ द टैक्स अथॉरिटी. एक बार यानी कि लॉ मेकर्स, उन्होंने 30 दिन दे दिया, 31वां दिन भी हो गया तो गया. तो ये कहीं ना कहीं जेन्युइन टैक्स पेयर के लिए ना, ये टाइम लिमिट जो है ना, 30 दिन का 60 दिन 90 दिन कर देना चाहिए. अदरवाइज जेन्युइन टैक्स पेयर अगेन उसको कोई रेमेडी नहीं मिलता है, उलझ जाता है सब चीजों में. थैंक यू सर. वी आर स्टिल रिसीविंग क्वेश्चन, बट कंसीडरिंग द टाइम लिमिट, आई हैव जस्ट लुक्ड अपॉन आवर पैम्फलेट कि उसमें 7-8 का टाइम था, तो वी हैव ऑलरेडी लाइक 1 आवर एंड रनिंग लाइक लेट इन दिस, एंड दिस इज रियली रियली, वी आर रियली हैप्पी टू सी दिस रिस्पांस फ्रॉम ऑल द ऑडियंस एंड
also from your side also, sir, you are really motivating, and thanks for showing your sympathy and empathy to the industry on these recently introduced draconian law, we would say, and during this pandemic situation. Really thankful to you, sir. Rather, मैं यही कहूंगा, अगर मैं lightly थोड़ा light note पे अगर conclude करना चाहूंगा तो मैं कहूंगा कि गवर्नमेंट या कब से तो ये कह रहे हैं कि आप आत्मनिर्भर हो जाओ, आत्मनिर्भर हो जाओ. मुझे लगता है जीएसटी लॉ भी वही कर रहा है, भाई अभी 2A निर्भर मत रहे, 2A टू भी निर्भर मत रहो, आप भी अभी आत्मनिर्भर हो जाओ. तो उनका भी वही कहना है, तो आई थिंक दैट इज हाउ वी शुड लुक एट दिस चेंजेस. या जी जी अनुरुद्ध जी को. Yeah, so thank you so much, Pritam sir. At short notice, we have arranged this session, and we are really thankful to all the participants and especially to you, because we all know 31st is the due date for GST and 9C, ROC, income tax, and everything is coming just on 31st. But still, participants have took some time. और आप सब आए और इतना अच्छा, बहुत अच्छा discussion था. Each and every point we have discussed in detail with examples. जीएसटी लॉ ने तो एग्जाम्पल्स नहीं दिए थे, बट हमने काफी एग्जाम्पल्स में आज डिस्कस किया. सो थैंक यू सो मच सर. एंड ऑन बिहाफ ऑफ टीम गेपा, आई वुड लाइक टू प्रेजेंट अ स्मॉल टोकन ऑफ थैंक्स एज अ सर्टिफिकेट. सो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर विद अस. थैंक यू सो मच. थैंक यू ऑल. अनिरुद्ध जी थैंक्स, अजय जी, एंड थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स. थैंक्स फॉर योर टाइम सर. थैंक यू सर. थैंक यू थैंक यू सर. थैंक यू. सी यू सर.